प्लीज स्टार्ट। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। डियर एस्टीम मेंबर्स, आई वुड लाइक टू वेलकम यू टू टुडेज वेबिनार ऑन नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन एंड रिटर्न फाइलिंग रिक्वायरमेंट्स। दिस वेबिनार हैज बीन प्लान एज एन इंफॉर्मेटिव सेशन कीपिंग इन व्यू द अपकमिंग फाइलिंग ऑफ इनकम टैक्स रिटर्न। वी हैव गॉट एन एमिनेंट पैनल ऑफ स्पीकर्स टुडे एज वेल, which I will be formally introducing in a while. First, I would request our Southern Region Committee Secretary, Mr. Abdul Rab, for his opening remarks. Hey, Assalamu alaikum, everyone. And we begin this webinar with a recitation from the Holy Quran. Bismillahi Rahman Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. I'm pleased to welcome you all on today's webinar on non-resident taxation and return filing requirements. The session is a part of webinar series initiated by ICAF for its members and general audience to gain valuable insights in the areas related to finance, accounting, economy, and particularly this is very important in the backdrop of the recent COVID environment. The speakers are Mr. Ashfaq Yusuf Tola, who is a vice president and the chairman of Overseas Coordination Committee of ICAF, and Mr. Muhammad Uwais, who is a council member and chairman of the Committee on Fiscal Laws, as team speaker for today's webinar. Our honorable speakers will enlighten us on the subject of non-resident taxation and tax return requirements for non-resident Pakistanis, respectively. This webinar aims to enlighten the members based on overseas Pakistan with knowledge of taxation requirements for non-resident by the government of Pakistan, and further, it aims to educate them about the requirements that will enable them to file the tax returns while residing overseas. The session will also act as a guide for those ICAP members who are practicing as taxation consultants for non-resident by equipping them with the updated knowledge about non-resident taxation requirements and filing procedures set by the government of Pakistan in order for them to assist relevant stakeholders. And I'm confident that at the end of the webinar, attendees of this webinar would have developed better understanding of the subject and are going to benefit from the knowledge shared by the presenters. Mr. Ali Latif, the Vice President, ICAP, is the moderator for this session. So with this remark, I am looking forward for an informative session and passing the mic to Ali Latif. Over to Ali. Thank you. Thank you, Abdul Rab. And now, for a formal welcome address, I would request our newly elected president, Mr. Iftikhar Taj Sahab. Mr. Iftikhar Taj Sahab. Assalamu alaikum, everyone. This seminar jo hai, ye particularly overseas members ke liye hai. Aur usi ki taxation ke baare mein baat ho rahi hai, but chuke this is my first time talking to you, आई थॉट कि कुछ और बातें भी कर ली। एक तो टैक्सेशन पे तो बात करेंगे, दो हमारे गुरु हैं अशफाक तोला साहब एंड मोहम्मद अवैस साहब, और अली लतीफ साहब इसको मॉडरेट करेंगे, क्लोजिंग रिमार्क्स फिरोज साहब देंगे। एक चीज मैं पहले बताता चलूं कि अभी फ्यू वीक्स बैक हमारे इलेक्शन हुए थे प्रेजिडेंट एंड वाइस प्रेजिडेंट, एंड सून आई विल बी कोऑर्डिनेटिंग अ मीटिंग विद यू along with Ashfaq Tola sahab to address all the matters that you have in your mind to be handled by ICAP. It is very much important ke hum aapas mein baat kare iske liye, aur online ka ek benefit hame bahut bada hai ke hum kisi waqt bhi ye plan kar sakte hain. To Ashfaq bhai, isko zara humne maddenazar rakhna hai ke ye kisi waqt convenient time pe humne ek session karna hai. Dusri cheez, ICAP is here. एक हिस्टोरिक डे है हमारे लिए ये दिसंबर फर्स्ट वीक के हम ग्लोबल जा रहे हैं, हम ऑनलाइन एग्जामिनेशन की तरफ जा रहे हैं, इससे पहले कभी नहीं हुआ। I congratulate examination committee chair Ashfaq Tola and examination committee and examination department of ICAP on this historic thing कि जहां पे हम ऑप्शन दे रहे हैं स्टूडेंट्स को, examiners जो हैं हमारे, कि वो इन पर्सन बैठ कर एग्जाम दे लें या ऑनलाइन अपने घर से एग्जाम दे लें। दैट मीन्स व्हाट? दैट मीन्स एनीबॉडी सिटिंग इन सऊदी अरेबिया, जर्मनी और इटली,
उनको ट्रेवल करने की पाकिस्तान जरूरत नहीं है, उनको नंबर ऑफ डेज कंज्यूम करने की जरूरत नहीं है ट्रेवल के अंदर, और वो वहीं बैठे एग्जाम दे सकेंगे। एक फैसिलिटी हमने ऑलरेडी इसके लिए की हुई है कि रिफ्रेशर क्लासेस हम करवाते हैं आईकैप से, और वो फ्री होती हैं और ऑनलाइन होती हैं, तो ये भी वहां फैसिलिटी अवेलेबल है। तीसरा, सून वी आर गोइंग टू डू वन थिंग कि हम ई राइट की तरफ जा रहे हैं कि ई क्लासेस कर सकेंगे कॉलेजेस जो हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि एनी स्टूडेंट, पर्टिकुलरली ये फीमेल्स के लिए बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि उनकी शादियां हो जाती हैं और बाहर चले जाती हैं जब, तो उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती क्लासेस अटेंड करने की और पाकिस्तान आके अपने एग्जाम प्रिपेयर करने की, तो वहीं बैठे वो प्रिपेयर कर सकती हैं और हमारे बाकी मेंबर्स भी। एट द सेम टाइम आई विल टेक अनदर टू मिनट्स, एक आपसे कोऑपरेशन भी रिक्वेस्ट करूंगा मैं स्टेज पे। मार्केटिंग डिपार्टमेंट को ऑलरेडी मैंने कहा है और ओवरसीज कमेटी के साथ कोऑर्डिनेट करते हुए इन्होंने ये काम करना है कि वी वांट टू मेक अ कॉर्पोरेट वीडियो ऑफ आईकैप। एंड कॉर्पोरेट वीडियो मींस व्हाट, हमारा फुटप्रिंट किन किन कंट्रीज में है अराउंड द वर्ल्ड, और उसमें भी इनसे मार्केटिंग से रिक्वेस्ट की है मैंने, यू टॉक टू ओवरसीज मेंबर्स, हमारे जो चैप्टर्स हैं और बाकी लोग भी, कि उनसे कहें कि अपना वीडियो मैसेज हमें दें कि व्हाट दे लर्न फ्रॉम आईकैप, जो हमारी एजुकेशन थी, जो हमारे एग्जाम थे, ट्रेनिंग थी, उससे क्या लर्न किया उन्होंने, क्या टॉप अप करना पड़ा, कैसे उन्होंने इक्विप किया अपने आप को, एंड हाउ दे आर एडिंग वैल्यू इन डिफरेंट इकोनॉमीज। जो साथ थोड़ा सा एडिशनल आपको काम करना पड़ेगा वो ये है कि आपके अगर बॉसेस हैं वहां पे फॉरनर्स, तो उनका भी अगर हम वीडियो क्लिप ले सकें एक आध मिनट का, तो दैट विल बी ग्रेट, एंड दैट ऑल विल बिकम पार्ट ऑफ द आईकैप कॉर्पोरेट वीडियो, बिकॉज व्हेन वी से आईकैप एंड कॉर्पोरेट, इट डज नॉट मीन मेंबर्स लिविंग इन पाकिस्तान ओनली, it means all members of ICAP, whether living in Pakistan or outside Pakistan. With that, I congratulate to CPT committee chair, Mr. Ali Latif, fiscal laws committee chair, Mr. Muhammad Awais, and overseas members committee chair, Mr. Ashfaq Tola, on organizing this wonderful seminar. I am sure this will add value. Another thing that I strongly believe that our speakers will be giving you some contact number and email address where you can send your queries, so that it becomes a workshop instead of one webinar, and ICAP will be here to facilitate you. I would request through this webinar to marketing department to please make sure this is a recorded webinar, this is put onto the YouTube channel, and then you send SMS to all overseas members where you send the link as well. With that, thank you very much, everybody. Thanks for listening to me. And over to Mr. Ali Latif, my vice president. Thank you. Thank you, Mr. President. Thank you, sir. And we regret we cannot hold a round of applause for you. And I'm sure that with your this vigorous welcome address, all are having a round of applause in their hearts. And truly, you can see this is a very historic milestone that Institute has achieved with this borderless examination under the leadership of Chairman Examination Committee, Mr. Ashfaq Yusuf Tollah sir. And keeping in view with your direction and your vision, we will be ensuring that this webinar, recorded webinar, is placed on the portal of the Institute, and along with the presentations in PDF format will be uploaded along with the speaker details, in which you can later on also raise any queries or your questions, which will be forwarded to them for response. So no doubt, Mr. President, your vice presidents are on top of things and all your directions will be met. And let me assure all the members that just after this welcome address, the first ever welcome address by our president ICAP, along with the vice presidents, I can assure you this is going to be one of the most engaging years. Inshallah, we will make sure that all your expectations will be tried to be met. Now, moving back to our seminar, I would now like to request Mr. Ashfaq Yusuf Tollah sir, our vice president, ICAP, and chairman, OCC, and what I would also like to call one of the most popular council members in ICAP,
Assalamu alaikum everyone. Bismillahir Rahman Rahim. I welcome all of you, especially from my members of overseas. Actually, what had happened that when I was just dealing some of the document which I have circulated of my own, so I got some queries from our worthy members from the overseas, and they said that we would like to know the return requirement of the non-resident taxation. Or iske baad obviously ye khayal aaya ki nahi. And we were doing this webinar in the month of September, but we knew it ke ye extend ho jayegi date. And then obviously in consultation with Mohammed Uwais, I think this is the appropriate time jab hum aapko address kare and we tell you ke kya requirements aapki hai. First of all, President Saab, thank you very much for the nice words. Aapne jo istemal kiye mere liye, Aliuddin Saab, aapka bhi bahut bahut shukriya. Actually, dekhiye, this is a team effort. And alhamdulillah, AFC ke exams hum already kar chuke the virtual. And I think ye hamare liye aasani ho gayi thi. Ek benchmark set tha, footprint the hamare paas. And exactly, ab jo hota na, you have to perceive an opportunity from the adversity. So this was the adversity that we were unable to hold the examination last time, and we have lost the precious time of our students. So we don't want to lose this right now. Aur ye aapko pata hai ki in bachchon ke liye bahut hi important hota hai aur hum sab ke liye bada important. So keeping that thing in mind, our examination department and our ever agile examination committee, I think it comprises of the council members, we have decided to take actions, I mean, beyond out of box. And this is one of the beyond out of box, but I'm extremely grateful to all my members, especially my president, to have faith in us, and they have allowed us to decision lege council usko lapak karegi. So thank you, President Saab. And inshallah, this will be one of the exciting years. I know COVID ki wajah se we all are very much clipped. And we would like to visit you people, but unfortunately, due to visa restrictions, due to travel restriction, it will be difficult for us. Let's go straight to the presentation. And I think I'll be assisted by Mohammed Furqan from my office. He'll be just assisting me. So, sabse pehle main aapko ye bata deta hoon, the scope of this presentation is a webinar on non-resident taxation. And actually, there are two parts to it. There might be some overlapping into it, but I think it is appropriate to repeat even when my fellow council member and colleague and our worthy expert, I would say rather in such young age, he has gained so much knowledge that mashallah, he is second to none, Mohammed Uwais. So, ye unke aur meri presentation hai, thodi si overlap ho jaye, but bear with us. Main aapko ye bhi bata deta hoon, wo repetition jo hogi, that will be in your interest, because we have exchanged notes and I know that quite a few repetitions might occur, but you have to bear with us. So let's move on to, I've got four parts to address with it, but the fourth part, main isko thoda sa chhod dunga because it will be boring for everyone. Aur us jis jurisdiction ki wo requirement hai, I think uske members kabhi bhi mujhe query kar sakte hai, as directed by our worthy president. At the end of this webinar, we will give you a link, we will share you a link. और इसमें ये पीडीएफ फॉर्मेट में आपको ये प्रेजेंटेशन भी हम आपको अपलोड कर देंगे. एंड एज मेनी क्वेरीज एज यू हैव माय सेल नंबर, यू हैव माय क्या कहते हैं ईमेल एड्रेस, यू हैव गॉट माय अदर ऑफिस एड्रेसेस, अब यू कैन फॉरवर्ड योर क्वेरीज एंड वी विल बी ग्लैड टू रिप्लाई टू यू. सो लेट्स बिगिन विद व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ अ नॉन रेसिडेंट इन पाकिस्तान. अगर इसमें अगर हम आते हैं, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. तो सबसे पहले जो चीज आती है कि ये, इसको मैं आपको डिफाइन इसलिए कर रहा हूं, सिटीजन की डेफिनेशन क्या है. एक है सिटीजन और एक है रेसिडेंट. सो फ्रॉम टैक्स पर्सपेक्टिव, सिटीजन इज मोस्ट ऑफ द पार्ट में इररिलेवेंट हो जाता है, अनलेस के कहीं कोई टाई पड़ जाए अंडर द यूएन मॉडल और अंडर ओईसीडी मॉडल, या अगर किसी और कंट्री की रिक्वायरमेंट है, उस वक्त फिर सिटीजन की डेफिनेशन काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है. बट जस्ट फॉर योर काइंड पेरूजल एंड जस्ट फॉर योर नॉलेज, ये हम दे रहे हैं
कि पाकिस्तान में सिटीजंस एक्ट 1951 और काफी कंट्रीज के जो ड्यूअल नेशनल्स हैं ये सारे इसमें फॉल करते हैं तो वो पाकिस्तान के सिटीजन होते हैं. बट एट प्रेजेंट वी आर सिंपली कन्फाइनिंग टू द टेक्स्ट रेसिडेंसी ऑफ पाकिस्तान. नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. भूटान हु इज द रेसिडेंट. रेसिडेंट की जो पहला लिटमस टेस्ट है इट इज डिफाइंड इन सेक्शन 82 ऑफ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस. उसमें दो चीजों को आपको अलग अलग जज करना पड़ता है. नंबर वन कि अगर किसी शख्स ने 183 दिन या इससे ज्यादा पाकिस्तान में कयाम किया है किसी एक साल में तो इनरिस्पेक्टिव ऑफ दूसरी कंडीशन को वो मीट कर रहा है या नहीं कर रहा ही इज अ रेसिडेंट एंड ही हैज टू फाइल अकॉर्डिंगली. क्या फाइल करना है कैसे फाइल करना है वी विल कम इन द नेक्स्ट लाइन. दूसरी तरफ एक और डेफिनेशन जो लास्ट ईयर चेंज हुई है उसमें यह है कि अगर आप उस साल 120 दिन या उससे ज्यादा कयाम करते हैं यानी 183 दिन से कम और 120 दिन या उससे ज्यादा कयाम करते हैं और पिछले चार सालों में यानी कि नॉट इन दैट ईयर इससे पिछले चार सालों में प्रीसीडिंग ईयर्स में अगर क्यूमुलेटिव स्टे इन पाकिस्तान इज 365 डेज इन लास्ट प्रीसीडिंग फोर ईयर्स तो अगेन दो चीजें आपको कंबाइन करनी है. लास्ट चार सालों का आप देखेंगे कि 365 दिन से ज्यादा है और यहाँ 120 दिन से या इससे ज्यादा है तो आप रेसिडेंट हो जाएंगे. बट माइंडेड अगर पिछले चार सालों में आपके 400 दिन नहीं बनते और यहाँ पर सिर्फ आप 120 दिन रहे हैं या इससे ज्यादा रहे हैं और 183 दिन से कम रहे हैं तो आप अगेन नॉन रेसिडेंट होंगे. नेक्स्ट स्लाइड. Here we have given some examples for you. You can construct as many as 1 million examples out of it. But just for the sake of convenience and brevity, what we have done, we have just simply cemented a choti si example ki agar 16 din aap ek mahine Pakistan mein rehte ho, so it comes to 192 days. And again, it is crossing the threshold of 183 days. Hence, you will be the resident. Example 2, mein hum ye keh rahe hain ki aap 120 din is saal reh chuke ho. और पिछले चार सालों में सपोज एक 100 दिन आप रहे हो तो ये 365 दिन से ज्यादा आपके हो गए. हेंस यू विल अगेन बी रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान. इसमें आप 500 एग्जांपल्स हम बना सकते हैं बट जस्ट फॉर द सेक ऑफ कन्वीनियंस बनाइए. अब टैक्सेशन ऑफ इनकम इन पाकिस्तान ये बड़ा एक मिसनोमर है लोगों के साथ और लोग ये समझते हैं कि टैक्सेबिलिटी किस तरीके से होता है. आई हैव सीन आई हैव रिव्यूड सो मेनी रिटर्न ऑफ सो मेनी नॉलेजेबल पर्सन इवन पीपल फ्रॉम आवर प्रोफेशन उनके लिए बड़े बड़े प्रॉब्लम का शिकार हुई है इनकी इस ना समझी को अतः कि उन्होंने बहुत एक्सट्रीम पोजिशन संभाली थी और उनको भी पता था कि ये नहीं होती है बट एक छोटी सी मिस्टेक उनको बहुत ज्यादा ट्रबल में लैंड कर चुकी थी और कर रही है अभी. हेंस it is very very pertinent to understand what is the taxation structure of a resident and a non-resident. Next slide. So for a resident like me or like many of our people jo ke abhi attend kar rahe honge jo resident hai unki income jo hai wo agar main resident hu aur agar suppose kare meri income bahar se bhi aa rahi hai aur pakistan mein bhi hai ya sirf pakistan mein bhi hai या सिर्फ बाहर है और पाकिस्तान में भी नहीं है तो मेरे ऊपर जो एप्लीकेबल है वो सेक्शन 11 सबसेक्शन 5 ऑफ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस लगता है जो कि ये कहता है कि एक रेसिडेंट की इनकम कैसे इवेल्युएट होगी और कैसे टैक्सेबल होगी. नेक्स्ट स्लाइड. नेक्स्ट टू इट इज अ नॉन रेसिडेंट टैक्सेशन टैक्सेबिलिटी. अगर नॉन रेसिडेंट है और उसको पाकिस्तानी सोर्स से कोई इनकम हो रही है या कुछ सूरतों में कुछ एसेट्स हैं पाकिस्तान में जैसे कि गाड़ी है या कोई प्रॉपर्टी के नाम तो उसकी जो टैक्सेबिलिटी जज होती है वो सिर्फ पाकिस्तानी सोर्स ऑफ इनकम पे होगी अंडर सेक्शन 11 सब सेक्शन 6 ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस. तो ये दो सेक्शंस को सेक्शन मैंने आपको पहले बताया 80 अब ये 11.5 और 11.6 हम सब पढ़े लिखे हैं. अगर हम इन सेक्शंस को डाउनलोड करके पढ़ लें तो हमें समझने में बहुत आसानी होगी. नेक्स्ट स्लाइड.
अब आपको मैं एक छोटा सा हमने एक मैट्रिक्स बनाया हुआ है फॉर द अंडरस्टैंडिंग ऑफ ऑल ऑफ यू, और वो ये है कि शुरू में हमने कुछ सिचुएशन दिए कि जो रेसिडेंट की हैं और बाद में हमने यही सिचुएशन दिए नॉन रेसिडेंट के लिए, और उसमें हमने बताया कि आपको क्या क्या फाइलिंग रिक्वायरमेंट होंगी। अगर मैं देखूं उसमें तो इसमें अगर आप देखेंगे यहां पर हमने दिया है कि रेसिडेंशियल स्टेटस क्या है, अगर आप रेसिडेंट हैं और अगर आपकी पाकिस्तान में एसेट्स हैं और आपकी पाकिस्तानी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, बाहर की है सपोज, तो आपको वेल्थ स्टेटमेंट और रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करना पड़ेगा अंडर सेक्शन 114 और 116। तो हमने पहले सेक्शन 80 देखा, फिर हमने 115, फिर 116, और अब हम कह रहे हैं 114 और 116। तो ये मैं सेक्शंस के स्कोप बढ़ाए जा रहा हूँ, और आप लोगों के लिए एक फायदा ये होगा कि आप इन सेक्शंस को, आपको इस प्रेजेंटेशन भी मिल जाएगी, और इस प्रेजेंटेशन को जब आप देखेंगे तो आपको चीजें रिमाइंड होती जाएंगी और आप देखते जाएंगे क्या करना है और क्या नहीं करना। हम आ जाते हैं स्ट्रेट अवे नॉन रेसिडेंट, यहाँ पर लिखा हुआ है नीचे, यहाँ पर अगर कुछ सिचुएशन अगर आप देखेंगे तो वही हमने कहा है कि अगर नॉन रेसिडेंट है और अगर इसकी एसेट्स इनसाइड आउटसाइड पाकिस्तान है और इसकी पाकिस्तानी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो उसको कोई रिटर्न फाइल नहीं करना। मगर मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर लेना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं इसको अपनी प्रेजेंटेशन में भी शायद इनकॉर्पोरेट करवा दूंगा कि अगर प्रॉपर्टी है आपकी तो आपको फाइल नहीं करना वेल्थ स्टेटमेंट। अगर प्रॉपर्टी के अलावा कुछ एसेट्स मेंशन है अंडर सेक्शन 140-115 उसके हिसाब से आपको, आपका हो सकता है वेल्थ रिटर्न फाइल करना पड़े, बट ये अगेन ये हमारा ओपिनियन है और इस ओपिनियन को मैं होल्ड करता हूँ। पाकिस्तानी एसेट्स आपको फाइल करने हैं, वर्ल्ड एसेट्स आपको फाइल नहीं करने। फिर आप उसी तरफ अगर हम आ जाए उसी मैट्रिक्स पे, और अगर आप देखते हैं अगर आउटसाइड पाकिस्तान के उसकी एसेट्स हैं और पाकिस्तान की कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो उसको कोई रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। इसी तरीके से पाकिस्तान में या बाहर कोई भी एसेट नहीं है और पाकिस्तान में कोई इनकम नहीं है आपको, तो आपको कोई रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं। अच्छा, मैं यहाँ जब कहता हूँ कि रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है तो बिल्कुल मैं सही कह रहा हूँ, आप जानिब हूँ, मगर आपको अगर अपने लिए कोई ऐसा कोई यहाँ पर आपका प्रोग्राम है और अगर आप चाह रहे हैं यहाँ पर कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं और अगर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज गवर्नमेंट अब दे रही है आपको कि आप लोकल बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट करें, सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट करें, तो अगर आप जीरो रिटर्न भर के भी अगर आप फाइलर बनना चाहते हैं तो इसमें कोई कबात नहीं है, आपका नील रिटर्न एवरी ईयर जा सकता है और नथिंग को आप लिख सकते हैं कि यस यू कैन फाइल, आप जीरो रिटर्न फाइल करें कोई प्रॉब्लम। फिर आप आ जाए अगर फर्ज करें आपकी इनसाइड पाकिस्तान में एसेट नहीं है, आउटसाइड पाकिस्तान में है और आपकी रिटर्न ऑफ इनकम है, या आपके पास सिर्फ प्रॉपर्टी है पाकिस्तान में और आपकी इनकम है, तो आपको सिर्फ रिटर्न ऑफ टोटल इनकम फाइल करना है आपको जो पाकिस्तानी सोर्स की है। इसी तरीके से अगर आपकी आउटसाइड एसेट्स है और पाकिस्तान में कोई इनकम है आपकी, तो आपको फिर अगेन ओनली रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करना। इसी तरीके से नो एसेट्स अगर पाकिस्तान में है और बाहर भी नहीं है, और अगर आपकी कोई इनकम आ रही है पाकिस्तान में किसी सोर्स से, आपकी कोई सैलरी आ रही है, कोई कंसल्टेंसी आपने की है बाहर बैठ के, तो आपको ओनली रिटर्न ऑफ पाकिस्तानी इनकम फाइल करना है। ये एक आपको एक मैट्रिक्स हमने बना के दिया, इसकी मजीद डिटेल जो होंगी वो हमारे ओएस साहब देंगे, क्योंकि माशाल्लाह जी ही सेकंड टू नन आई एम सेइंग एंड इन सच अ यंग एज, माशाल्लाह इनकी जो एक्सपर्टीज है पाकिस्तान में, क्वाइट अ फ्यू एक्सपर्ट्स भी है इन पाकिस्तान, एंड आई रेट ओएस एज वन ऑफ द फर्स्ट टियर वन एक्सपर्ट इन पाकिस्तान। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो ये मैंने आपको जो बताई है इसको मैं अगर पंच लाइन देता हूँ, अ नॉन रेसिडेंट पर्सन इज रिक्वायर्ड टू फाइल रिटर्न ओनली रिटर्न ऑफ इनकम ओनली इफ ही हैज पाकिस्तानी सोर्स ऑफ इनकम। मैंने कुछ एक्सेप्शंस क्रिएट किए हैं और वो एक्सेप्शंस मैं यहां अमेंड करके आपको जो अमेंडेड स्लाइड दूंगी उसमें आपको मिल जाएंगी इंशाल्लाह ऑन मंडे और मेबी ट्यूसडे।
Next slide. वेल्थ स्टेटमेंट अगेन ये एक मिसनॉमर है और मैं आपको बता रहा हूं वही चीज मैं आपको वहां पर मैट्रिक्स में भी डिफाइन कर रहा था और वही चीज मैं यहां भी कर रहा हूं कि अ नॉन रेसिडेंट पर्सन इज नॉट रिक्वायर्ड टू फाइल अ वेल्थ स्टेटमेंट और इंटायर वर्ल्ड का अगर होता है अगर उसको तो हमारा ये ओपिनियन है इफ अ नॉन रेसिडेंट पर्सन ऑप्ट टू फाइल अ वेल्थ स्टेटमेंट अगर वो ऑप्ट कर रहे ही विल बी रिक्वायर्ड टू डिक्लेयर वर्ल्ड एसेट एज द स्टेटमेंट और अगर इसको कंप्लीट करना पड़ेगा इन ऑल रिस्पेक्ट और अगर मेरा ख्याल है अगर ना करें तो कोई इसमें हर्ज नहीं है और अगर पाकिस्तान में प्रॉपर्टी है इसकी तो वो कर सकता है बाकी छोटे मोटे एसेट्स हैं तो मेरा ख्याल है अगर ना भी करें तो भी चलेगा और अगर कोई छोटा मोटा अगर एसेट उसको डिक्लेयर करना है तो उसको वर्ल्ड एसेट डिक्लेयर करने की भी जरूरत नहीं है. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. ये एक एडिशन हुआ था 116A. Now this is not applicable on non-resident person. उसका ये था कि अगर आप रेसिडेंट हैं, आपकी फॉरेन इनकम इज नॉट लेस देन 10,000 यूएस डॉलर और या आपकी फॉरेन एसेट 1,00,000 से कम नहीं है, 1,00,000 से कम है तो एक हमें रिटर्न भरना पड़ता था अभी भी भरना पड़ता है 116A. मैं उसमें कुछ मेरा ख्याल है इसमें पेनल्टी लगाई गई थी और अभी रिसेंटली एक जजमेंट आया लाहौर हाई कोर्ट का तो ये कहता है कि इसकी पेनल्टी नहीं लग सकती तो ये अब आपके लिए इतना रेलिवेंट नहीं है बट दोस्त हूँ और माय ब्रदर जो लोकली देख रहे हैं इसको वो उनके लिए अगर इंटरेस्ट है तो हमें बता दें हम आपको इसकी डिटेल ब्रीफिंग भी हम आपको बना के देंगे. नेक्स्ट. अब ये मैंने आपको कहा डिफरेंट मॉडल है OECD मॉडल है UN मॉडल है UK इसलिए कि हमारे काफी मेंबर देखें हमारे मिडल ईस्ट के मेंबर्स को उतना इशू नहीं है बिकॉज के वो फिर पाकिस्तानी लॉ पे आ जाते हैं क्योंकि अगर कहीं कोई मिसिंग है और डबल टैक्सेशन ट्रीटीज में मौजूद है चीजें वो भी हम आपको कवर करके एक स्लाइड बना के दे देंगे कि डबल टैक्सेशन ट्रीटीज में किस किस चीज का क्या क्या आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगी वो भी आपको बना के हम भेज देंगे वो एक स्लाइड हम ऐड कर देंगे इसमें. ये चार मॉडल है OECD के मॉडल UN मॉडल और ये दो ज्यूरिस्डिक्शन हमने लिए बिकॉज के हमारे पास सबसे ज्यादा क्वेरीज जो हमारे मेंबर्स की आती हैं वो UK और US मॉडल की आती है. मैं वॉक थ्रू कर देता हूँ उसकी मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा वरना मुझे कम से कम 2 से 2.5 घंटे चाहिए होंगे इसको समझाने में आपको बट अगर किसी की भी कोई क्वेरी है इसके ऊपर वी आर अवेलेबल और इसमें हम आपको जब कहेंगे किसी भी टॉपिक पे आप इस प्रेजेंटेशन में से कोई भी टॉपिक उठाना चाहें आप हमें बताएंगे और उसको एक एक निटी ग्रिटी के साथ हम आपको समझा देंगे और ये आईकैप की तरफ से और आपके भाई की तरफ से एक तोहफा होगा. नेक्स्ट स्लाइड आप जरा बता दें मैं उनको वॉक थ्रू करा देता हूँ थोड़ा उसको जूम कर लें बुरकान इफ पॉसिबल. ये हमने एक फ्लो चार्ट इनका दिया हुआ है और इसके हर डेफिनेशन के पीछे एक डेफिनेशन है और ये एक बड़ी वॉल्यूमिनस डॉक्यूमेंट है हमने इसको एक फ्लो चार्ट बना के आपको समझाने की कोशिश की है और ये बड़ा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि परमानेंट होम किस तरीके से डिटरमाइन हो जाएगा आपकी ज्यूरिस्डिक्शन कहीं और आप हैं कि नहीं है आप मल्टीपल ज्यूरिस्डिक्शन में है क्या आप इंडिविजुअल है अगर फर्ज करें अगर आप किसी एक ज्यूरिस्डिक्शन में हैं तो वहां पर आप उसी ज्यूरिस्डिक्शन के टैक्स पेयर होंगे ये OECD कहती है इंडिविजुअल है कि अदर्स है. अब ये पूरा एक फ्लो चार्ट है इसका और अगर आप देखेंगे इसमें तो इसमें हर कंडीशन को हमने कैटर किया हुआ है एंड इफ यू फील कहीं पर भी आपको अगर वो सिचुएशन मीट कर रही है और आपको पता करना हो ऑलवेज अवेलेबल आप देख लीजिएगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम OECD या UN ट्रीटी में आ रही है या UK टैक्सेशन पे आ रही है या US टैक्सेशन पे आ रही है या कैनेडियन टैक्सेशन पे आ रही है या आपकी मिडल ईस्ट की किसी भी कंट्री के किसी भी टैक्स पे आ रही है वी आर अवेलेबल प्रो बोनो हम आपको आपकी गाइडेंस के लिए इंडिविजुअल रिटर्न की हद तक हम आपको गाइड कर देंगे कि आपको पाकिस्तान में क्या रिक्वायरमेंट होंगी वेदर यू फॉल अंडर दैट कैटेगरी और नॉट. तो ये आप समझ लें ये आप हमें कभी भी क्वेरी भेज सकते हैं यू कैन वी विल शेयर अवर डिटेल्स विद यू और आप कर सकते हैं कभी भी आप चाहें. अगर आपको देखना हो तो तोला एसोसिएट्स की हमारी वेबसाइट है वहां पर भी हमारे सारे एड्रेसेस वगैरह दिए हुए हैं मेरे सेल फोन नंबर मेरा ख्याल है ऑलमोस्ट सभी के पास होते हैं इंटरनेशनली भी
you can just WhatsApp me. We'll be at your service. Then UN model है. UN model में भी हमने उसी तरीके से define किए हैं चीजों को, but there are certain distinction between US और ये है, उसमें एक ही distinction है, कोई बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, और ये place of incorporation का मेरा ख्याल है ज्यादातर इसमें, और सोर्स ऑफ द इनकम के ऊपर है. अब इसमें भी आप देख लीजिएगा, कोई भी आपको इशू हो, वी आर अवेलेबल, और आप देख लें आपका कोई भी अगर पड़ता है, मेरा ख्याल है इन चीजों से कभी क्लैश नहीं करता. ये उस वक्त करता है जब बहुत ज्यादा टाई पड़ जाए आपकी, तो फिर वो सिटीजन को भी डिटरमाइन किया जाता है, परमानेंट रेसिडेंसी को भी किया जाता है. और जब हम ये मॉडल ट्रीटी है, मॉडल ट्रीटी का मतलब जो होता है कि ये डिजायरेबल है और इनकी सर्टन लिटमस टेस्ट है, बट प्रीपोटेंसी लोकल लॉ की होती है. अगर आप फर्ज करें दो कंट्रीज में ट्रीटी है और उन ट्रीटी में अगर कोई चीज डिफाइंड है, तो वो डिफाइंड चीज प्रिवेल करेगी, चाहे रिस्पेक्टिव लॉ जो भी कहते हो. मगर अगर वो डिफाइंड चीज नहीं है और वो साइलेंट है, तो जो लोकल लॉ है वो प्रिवेल करता है. तो आपके कोई भी ऐसे सवाल हो ट्रीटी की भी, हम अगर आप कहेंगे तो हम आपको एक बना के सिनॉप्सिस दे देंगे, और इनके क्या एप्लीकेबल रेट्स हैं वो भी हम आपको दे देंगे डिफरेंट कंट्रीज के, यानी कि जो हमारे से रिलेटेड है, हमारे मेंबरों से रिलेटेड. और इसके अलावा आप पे अगर कोई क्वेश्चन आता है तो वो भी आप हमें बता देंगे, इंशाल्लाह वो भी हम आपको कंपाइल करके दे देंगे. वैसे हमने एक काम किया था पिछले दो सालों में, हमारा जो अपना एवरी मंथ पब्लिकेशन आती थी टेक्स पार्क के नाम से, उसमें हमने मोस्टली यूएन मॉडल की ट्रीटीज के रिस्पेक्टिव कैवियट्स को या आर्टिकल्स को हमने कवर किया था. And you can get from our mobile app as well, Tola Associates के नाम पे. And if you go back to past newsletters, you'll find mostly एक साल पुराने जितने भी newsletters में हर एक article पे जो important article है, उसपे हमारे special एक article of the week बना के हमने रखा हुआ है. Next slide please. इसी तरीके से ये go through अगर आप कर लें कि यूएन मॉडल में क्या है, इन केस ऑफ इंडिविजुअल रेसिडेंट की क्या जुरिस्डिक्शन होगी, इट इज वेयर इट इज सिचुएटेड, परमानेंट क्या होगा, ये पूरा हमने आपके लिए कंपाइल कर दिया है. एंड आई सेड कि इट इज वेरी लेंथी सब्जेक्ट, अगर आप कहेंगे तो इंशाल्लाह फिर किसी वक्त इस पर हम अलग से कोई एक सेशन कर लेंगे. नेक्स्ट स्लाइड. इसी तरीके से यूके मॉडल क्या है, कि ऑटोमेटिक ओवरसीज टेस्ट क्या है, एनआर any of the automatic UK test is met, yes, no, resident है, नहीं है, ये पूरी डिटेलिंग भी हमने की हुई है. जी, we are live, and then I think इसी तरीके से आप अगर देखेंगे आगे, You are live, sir. You may continue. Okay, next slide. दूसरा, अगर आप देखेंगे यूके मॉडल के अंदर, ये हमने बताएं ऑटोमेटिक ओवरसीज टेस्ट देखा जाता है, ऑटोमेटिक यूके टेस्ट देखा जाता है, और सफिशियंट टाइज टेस्ट है. ये तीन टेस्ट के हिसाब से आपको डिटरमाइन करना पड़ता है कि इसकी रेसिडेंसी क्या है टैक्स एंगल से, और ये भी हमने डिफाइन कर दी है सारी आपके लिए इस प्रेजेंटेशन में. एंड दे आर इन डिटेल, यू कैन लुक इनटू देम एंड यू कैन रियली वर्क इट आउट. ये सारे आपने आपके लिए लिस्ट डाउन कर दिए हैं, ये पूरा ए टू जी हमने किया हुआ. नेक्स्ट है आपका यूएसए का, यूएसए का भी हमने ये काफी चीजें हमने रख दी है आपके लिए. और इसमें भी अगर आप देखेंगे तो मैं ये समझता हूं कि इसमें भी काफी डिटेलिंग हमने कर दी आपके लिए, और ये भी जो क्वेश्चंस आपके हैं आप हमें ड्यूरिंग द प्रेजेंटेशन, आफ्टर द प्रेजेंटेशन, ड्यूरिंग अपना क्वेश्चन आवर्स में आप कर सकते हैं, और अदरवाइज अगर आप चाहें तो यू कैन कॉन्टेक्ट अस, वील गिव यू अवर कॉन्टेक्ट डिटेल एज वेल. सो आई थिंक इट इज यस वेरी कॉम्प्लिकेटेड येट वेरी सिंपल, एंड आई थिंक दिस इज something which we cannot explain in such a short session, but I am quite positive looking at the presentation of Mohammad Uwais,
he will touch upon details of each and every written requirement. And inshallah, in next half an hour, you will be much more educated. With these words, thank you very much. Back to you, Ali Latif. Thank you, Tola sir, for a very detailed presentation. And as I already informed to the my esteemed members that after some amendments, we'll be uploading this presentation as well, in which you can go through your free time, and then you can always raise queries. And just to clarify, the pro bono offer from Shafaq Tola sahab is only for you as members and not for your clients, especially to our practicing members. So he'll be helping out in your personal returns as well. I think one of the main questions most of our members had with regard to whether they should file the income tax return if they have an immovable property only in Pakistan has been answered. Mr. Tola sahab has referred to the exemption available, that if you don't only have an immovable property, you are exempt from it if you don't have any Pakistan source income exceeding 400,000. Similarly, I think this seminar, I think all praises have already been given to our chairman committee on fiscal laws, Mr. Vaz, by Mr. Ishfaq Tola sahab, and I don't think I can add anything further. But I think this seminar is now on an interesting note, because as per Mr. Ishfaq Tola sahab, if you are going to file your statement of asset and liabilities, the wealth statement, as per Tola sahab, non-residents, if they opt to do so, should declare their worldwide assets and not only Pakistani source assets. And hopefully Mr. Avas will then be able also be answering this and giving his opinion to it, because that is a bit of I think bone of contention, probably will having some interesting debate on this as well. And similarly, another question I would also request Mr. Vaisab to answer in his presentation is another query that we receive from a lot of members is actually about the fear they have that once they come back to Pakistan and they bring in a lot of wealth and it's their first year to declare all their local and foreign assets, they have this inbuilt inhibition in them in fear then that how would FBR treat them. So they are mostly worried on this angle, and it is a common discussion among various groups, etc. And now for another comprehensive presentation, over to you, Avesa. Thank you very much, Ali sahab. Good afternoon to my worthy members sitting in Pakistan and the Middle East. Good morning from the members joining from the UK and the US. And obviously in the Australia, it will be a late evening. Good evening for you people. I think it's the best time, frankly, when our members are facing some of the issues, that because the tax returns date is in Pakistan is ahead, and currently the due date which the government of Pakistan has prescribed for filing of the tax return in Pakistan is 8th of the December. Hopefully, due to certain current issues, COVID and other problems, maybe the government will be thinking to extend this date. And if this date is extended, obviously it will be communicated to our members who are required to file their tax returns in Pakistan. Ali sahab ne jaise abhi bataya, aur hamare jo members ko kuch jo issues bhi jo arise hote hain, particularly jo mere mind mein jo question aate hain ki jab koi aadmi yahan pe Pakistan mein sabse pehle Pakistan chhod ke ja raha hota hai, to usne us waqt sochta hai ki mujhe kya kya obligations hain jo mujhe Pakistan ki tax authorities ke sath fulfill karni hai. And other way, jab wo aadmi non resident ban gaya, outside Pakistan hai, और वहां पे अगर कोई रहते हुए कोई पाकिस्तान सोर्स इनकम ड्राइव हो गई है, लाइक अगर किसी की कोई प्रॉपर्टी इनकम है, कोई रेंटल इनकम आ रही है, कोई इंटरेस्ट इनकम आ रही है, कोई डिविडेंड इनकम है, या कोई गेन ऑन डिस्पोजल ऑफ शेयर्स है, कोई इस तरह की कोई भी इनकम अगर पाकिस्तान में अराइज हो जाती है, तो उसका टैक्स ट्रीटमेंट पाकिस्तान में क्या होगा और क्या फाइलिंग रिक्वायरमेंट होंगी. So this is the second part which I will try to discuss, ke logon ko kis tarah usko handle karna chahiye. And the third part, jo Ali sahab ne jaise kaha,
कि जब कोई आदमी अपना ओवरसीज स्टे को कंप्लीट करके वापस पाकिस्तान आ रहा है तो उसके बाद अगर वो वहां से कोई इनकम अर्न करके पाकिस्तान में लेके आता है और एसेट क्रिएट करता है या वो सारी चीजें होती हैं, तो उसको किस तरह टैक्स डिपार्टमेंट के साथ रिपोर्ट करना है और उसको अकाउंट फॉर करना है। तो इन एंगल्स के ऊपर हम आज की ये जो मेरी प्रेजेंटेशन होगी इसको लेके चलेंगे और होपफुली मतलब अगर आप लोगों के कोई भी क्वेश्चन होंगे, कोई चीजें होंगी तो डेफिनेटली आप वो भेज सकते हैं, डायरेक्टली मुझे भेज सकते हैं, आई विल रिस्पॉन्ड यू। अगर हमारे आईकैप के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको भेजेंगे तो भी हम आपको इंशाल्लाह जो होगा उसका रिस्पॉन्स जो होगा वो प्रोवाइड कर देंगे। इसमें जो हमारा ब्रीफली जो टेबल ऑफ कंटेंट में जैसे हमारा नॉन रेजिडेंट जो इंडिविजुअल है वो है क्या, उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, फिर उनकी रिटर्न फाइलिंग की रिक्वायरमेंट क्या है एंड सब्सिक्वेंटली क्योंकि हमारे यहाँ जो टैक्स रिटर्न है उसके साथ वेल्थ स्टेटमेंट भी एक अटैच्ड पार्ट है विच इज कंसिडर्ड एज पार्ट एंड पार्सल ऑफ द टैक्स रिटर्न, जो आपके एसेट्स एंड लाइबिलिटीज की एक्सप्लेनेशन दे रहा है कि क्या एसेट्स हैं, क्या लाइबिलिटीज हैं और वो किस तरह उसको रिकनसाइल कर रहा है कि लास्ट ईयर में क्या बैलेंस था और नेक्स्ट ईयर में क्या था, तो हम उसको भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। और देन आपको फॉर द टैक्स प्रोसीडिंग्स किस तरह का रिकॉर्ड और उसकी डेटा मैनेजमेंट और मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड क्या होना चाहिए सो दैट कि अगर टैक्स डिपार्टमेंट कल कोई क्वेश्चन रेज करता है, कोई इंक्वायरी करता है तो आप उसको प्रॉपरली रिस्पॉन्ड कर सके। हमारे अशफाक साहब ने आई थिंक कुछ चीजों को बड़ा डिटेल में टच किया, सो आई विल नॉट टेक द टाइम ऑन दैट पार्ट के आई थिंक ये तो एक्सप्लेन कर दिया कि नॉन रेजिडेंट होगा कौन, कि अगर कोई आदमी जिसका जो स्टे है वो पाकिस्तान में अगर 183 डेज या ज्यादा है तो वो रेजिडेंट बन जाएगा एंड सिमिलरली अगर किसी एक साल में 120 डेज है और प्रीवियस फोर इयर्स के अंदर 365 डेज है तो वो भी रेजिडेंट कंसिडर होगा और जो पर्सन रेजिडेंट नहीं है वो नॉन रेजिडेंट कहलाएगा। तो सो फर्स्ट टेस्ट इज कि हमने ये देखना है कि क्या हम इन पैरामीटर्स के अंदर कहीं फॉल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, क्योंकि टैक्स रिटर्न फाइलिंग के लिए आपको ये देखने के लिए कि कौन सी इनकम टैक्स होनी है कौन सी नहीं होनी, आपको सबसे पहले डिटरमिन करना है कि आपका रेजिडेंशियल स्टेटस क्या बनता है। तो वाइल जो हमारे ओवरसीज मेंबर्स हैं पर्टिकुलरली वो आउटसाइड पाकिस्तान रह रहे हैं और नॉर्मली ओवर द लॉन्ग पीरियड रह रहे होते हैं तो वो ये टेस्ट जो रेजिडेंशियल वाला होता है वो इसके अंदर फॉल नहीं कर रहे होते और जनरली ड्यू टू देयर एम्प्लॉयमेंट अब्रॉड जो होगा वो काम कर रहे होंगे तो वो एक जो होगा वो नॉन रेजिडेंट की कैटेगरी में आ जाएंगे। लेकिन एक एक्सेप्शन है कि अगर कोई आदमी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान की प्रोविंशियल गवर्नमेंट के लिए काम कर रहा है और वो आउटसाइड पाकिस्तान रह रहा है तो वो नॉन रेजिडेंट की कैटेगरी में नहीं आएगा, रादर वो रेजिडेंट कहलाएगा। तो मेरे ख्याल है हमारे मेंबर्स में शायद कोई ऐसी एग्जाम्पल मिले कि क्योंकि ये नॉर्मली फुल टाइम गवर्नमेंट एम्प्लॉयज जो है जो हमारे एम्बेसीज के अंदर जो काम कर रहे होते हैं वो सारे लोग जो होते हैं उनके लिए क्योंकि टैक्सेशन जरा डिफरेंट होती है तो उनको हम रेजिडेंट के तौर पर कंसिडर कर रहे होते हैं। इसी तरह ये भी ऑलरेडी मेरे ख्याल अशफाक भाई ने बड़ा डिटेल में आपके साथ डिस्कस किया कि जो नॉन रेजिडेंट होगा उसकी टैक्सेशन क्या होगी और जो रेजिडेंट होगा क्या होगी, क्योंकि जब हमने कहा कि पहले हमने ये टेस्ट डिटरमिन करना है कि वेदर अ पर्सन इज अ रेजिडेंट पर्सन आर अ नॉन रेजिडेंट पर्सन, सो वंस इट इज डिटरमिन्ड देन हमने देखना है कि उसकी कौन सी इनकम है जो पाकिस्तान में टैक्स होगी। तो उस सिचुएशन में जो रेजिडेंट पर्सन है उसका जो कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान में कि वो टोटल वर्ल्ड इनकम के ऊपर अपनी रिटर्न फाइल करेगा और अपने टैक्स की लायबिलिटीज फुलफिल करेगा, दो जो टैक्सेस वो बाहर पे करके आएगा उसका टैक्स क्रेडिट पाकिस्तान में क्लेम कर सकता है। वेयर एज जो नॉन रेजिडेंट पर्सन होगा और ये नॉन रेजिडेंट जो है इसका सिटीजनशिप के साथ कोई रिलेशन नहीं है, नेशनैलिटी के साथ कोई रिलेशन नहीं है, वो उसका जो टेस्ट है वो 183 डेज स्टे इन पाकिस्तान है या 120 डेज इन करंट ईयर एंड 365 डेज इन फोर प्रीवियस ईयर, तो ये दो टेस्ट में से कोई एक टेस्ट भी उसने फुलफिल कर लिया तो वो रेजिडेंट बन गया और जो नहीं फुलफिल कर सका वो नॉन रेजिडेंट है। और नॉन रेजिडेंट की जो होगी वो सिर्फ पाकिस्तान सोर्स इनकम जो होगी वो टैक्स होगी। तो सो लाइन जो हम ड्रॉ करेंगे कि नॉन रेजिडेंट ओनली पाकिस्तान सोर्स इनकम, वेयर एज अ रेजिडेंट पर्सन ने टोटल वर्ल्ड वाइड इनकम के ऊपर जो होगा वो अपनी रिटर्न फाइल करनी है और पाकिस्तान में अपनी टैक्स लाइबिलिटी जो होगी वो डिस्चार्ज करनी है।
फिर एक जो हमारे यहाँ एक कैटेगरी है कि फॉरेन सोर्स इनकम एक्ट शॉर्ट टर्म रेजिडेंट इंडिविजुअल भी कहलाता है, यानी ये प्योरली जो फॉरनर्स हैं वो अगर पाकिस्तान के अंदर आते हैं और मेयर एक एम्प्लॉयमेंट के लिए आ रहे होते हैं, तो एक नेक्स्ट कैटेगरी लॉ ने क्रिएट की और उनको कहा गया शॉर्ट टर्म रेजिडेंट इंडिविजुअल, जिसके लिए ये है कि उसके दो टेस्ट हैं, आपने देखने हैं कि दैट पर्सन इज प्रेजेंट इन पाकिस्तान मेयरली ड्यू टू हिज हर एम्प्लॉयमेंट इन पाकिस्तान, वन थिंग, एंड सेकेंडली उसका जो टोटल स्टे है पाकिस्तान में वो 3 इयर्स से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर वो 3 इयर्स से ज्यादा उसका स्टे हो गया है तो नाउ दैट पर्सन हैज कम आउट ऑफ द कैटेगरी ऑफ द शॉर्ट टर्म रेजिडेंट इंडिविजुअल एंड दैट विल बी कवर्ड अंडर द डेफिनेशन ऑफ द नॉर्मल रेजिडेंट इंडिविजुअल। सो एक यानी जो रेजिडेंट की कैटेगरी है, यानी ये वो आदमी है जिसने 183 डेज तो पाकिस्तान में स्टे कर लिया, लेकिन वो फॉरनर है, पाकिस्तान में एम्प्लॉयमेंट के लिए आया है और उसका जो टोटल स्टे है वो 3 साल से ज्यादा नहीं है, तो इस सिचुएशन में उसको जो फॉरेन सोर्स इनकम है उसकी टैक्सेशन से पाकिस्तान से एग्जेम्पशन दे दी गई है। तो अदरवाइज जैसे हमने पहले डिस्कस किया कि जो रेजिडेंट इंडिविजुअल होगा उसने टोटल वर्ल्ड पे की इनकम पे टैक्स देना है, लेकिन जो शॉर्ट टर्म रेजिडेंट इंडिविजुअल होगा उसकी फॉरेन सोर्स जो इनकम होगी वो एग्जेम्प्ट हो जाएगी सब्जेक्ट टू फुलफिलमेंट ऑफ दीज टू कंडीशन। और एक्सेप्ट फॉर, इसमें फिर एक्सेप्शन भी दी है कि उसकी अगर कोई पाकिस्तान सोर्स बिजनेस इनकम है तो उससे एग्जेम्प्शन नहीं होगी, एंड सिमिलरली अगर कोई फॉरेन सोर्स की इनकम वो पाकिस्तान लेके आता है तो उसकी भी एग्जेम्प्शन नहीं होगी। तो ये एक रिस्ट्रिक्टेड एग्जेम्प्शन है only available for short-term resident individuals. जो हमारा next एक जो question अभी अली लतीफ साहब ने भी जैसे start में raise किया कि वो लोग जो after spending certain time abroad वो पाकिस्तान वापस आते हैं और वो अपनी कोई income लेके आ रहे होते हैं या कोई amount transfer कर लेते हैं subsequently once they become the resident, तो उस situation में उनके साथ tax treatment क्या होगा? क्योंकि आपको एक चीज तो क्लियर होनी चाहिए कि ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ योर स्टे अब्रॉड, जब आप हैं वहां पे और पाकिस्तान के लिए आप नॉन रेजिडेंट हैं, तो उस सिचुएशन में अगर कोई बाहर इनकम अर्न की और वो आपने पाकिस्तान में अपने पेरेंट्स को दी या पाकिस्तान में आप लेके आए, आपने कोई प्रॉपर्टी परचेज की, तो वो टोटल एग्जेम्प्ट है और उसके ऊपर कोई भी टैक्सेशन नहीं इन्वॉल्व होगी बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि आप नॉन रेजिडेंट पर्सन है और आपने जो इनकम अर्न की है वो आउटसाइड पाकिस्तान की है। लेकिन यहां मेरी एक एडवाइस जरूर होगी आप सब लोगों को, क्योंकि हमारे कई दोस्त हैं जो बाहर होते हैं, वो पाकिस्तान में प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और वो फिर कभी बाज़ूकात होता है कि आप फॉरेन एक्सचेंज जो है वो कैश कैरी करके ले आते हैं जो अप्रूव्ड लिमिट होती है उसके अंदर, या कोई दोस्त आ रहा है उसके हाथ कैश भेज दिया, ओपन मार्केट में आपने जाके मनी चेंजर से वो डॉलर कन्वर्ट करवा लिए या फॉरेन करेंसी कन्वर्ट करवा ली और प्रॉपर्टी परचेज कर ली, तो इस पे कोई मनी ट्रेल अवेलेबल नहीं है अब आपको बताने के लिए कि क्या कैसे ये पैसे आए थे, क्या ये मेरी फॉरेन सोर्स इनकम थी, लोकल सोर्स इनकम थी। तो इस पे मेरी आप सब लोगों को एडवाइस होगी कि काइंडली अब तो जो FATF के अंदर भी बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट आ रही है, बैंकिंग लॉज भी बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्ट हो रहे हैं, इवन पाकिस्तान के अंदर लॉ आ गया कि 5 मिलियन प्लस का एसेट अगर आपने परचेज करना है तो आपने अमाउंट थ्रू क्रॉस चेक पे करनी है। तो मेरी तमाम दोस्तों के साथ रिक्वेस्ट होगी कि आपने जो भी अमाउंट ट्रांसफर करनी है वो बैंकिंग चैनल को यूज करें, अपनी जो बाहर आपकी टैक्स अर्न मनी है उसको आप पाकिस्तान थ्रू बैंकिंग चैनल लेके आए, उससे आप अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहते हैं, आप कोई अपनी वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, तो आप अगर उस सोर्स को प्रॉपरली यूज करते हैं और कल अगर टैक्स अथॉरिटीज कोई इंक्वायरी करेंगी तो यू विल बी एबल टू एक्सप्लेन देम, आप अपनी बैंक स्टेटमेंट अपने डॉक्यूमेंट्स की बेसिस के ऊपर उनको समझा सकेंगे कि ये मेरी फॉरेन सोर्स इनकम थी, ये मैं बैंकिंग चैनल से पाकिस्तान लेके आया, इससे मैंने ये एसेट क्रिएट किया, तो इसके ऊपर आपको कोई फर्दर टैक्स लायबिलिटी नहीं क्रिएट होगी। एक तो ये ड्यूरिंग द पीरियड जब आप बाहर हैं, इवन अगर कोई आदमी पिछले 4 साल कंसेक्यूटिवली नॉन रेजिडेंट रहा
और वो बाहर रहता है और पांचवें साल में वो पाकिस्तान वापस आ जाता है और पाकिस्तान रहना शुरू कर देता है, तो अब वो पांचवें साल में रेजिडेंट इंडिविजुअल बन गया। जो पांचवां साल होगा उसमें भी अगर वो अपने प्रीवियस फोर इयर्स की कोई अर्निंग्स लेके आता है पाकिस्तान के अंदर, तो उसकी भी टैक्सेशन जो होगी वो नहीं होगी ऑन द बेसिस के वो जिस ईयर में रेजिडेंट बना उसमें जो भी अमाउंट वो लेके आएगा या उसके नेक्स्ट ईयर में जो भी अमाउंट लेके आएगा वो पाकिस्तान में सब्जेक्ट टू टैक्स नहीं होगी। लेकिन इसके लिए टेस्ट क्या है कि आप पिछले चार साल जो हैं वो पाकिस्तान के रेजिडेंट इंडिविजुअल नहीं थे, रादर आप एक नॉन रेजिडेंट पर्सन थे और वहां आपने इनकम अर्न की और वो इनकम आप लेके आए पाकिस्तान में, तो उसकी टैक्सेशन नहीं होगी। वन थिंग। सिमिलरली अगर कोई आदमी रेजिडेंट है पाकिस्तान में और ड्यूरिंग द पीरियड उसने, लेट्स से हमारा क्योंकि जो फाइनेंशियल ईयर है वो जुलाई में स्टार्ट होता है, जून में एंड होता है, और ये जो 183 डेज की हमने स्लैब देखनी होती है ये जुलाई से लेकर जून तक देखनी है। एक आदमी की जॉब जो है वो फरवरी में जाके बाहर हो जाती है और वो 183 डेज से ज्यादा पाकिस्तान में रह गया है, तो अब वो उस साल के लिए रेजिडेंट इंडिविजुअल है। बट स्टिल अगर उसकी जॉब बाहर हुई और फ्यूचर पीरियड में उसने कोई बाहर इनकम अर्न की है, तो वो इनकम टैक्स नहीं होगी पाकिस्तान में इन द ईयर जिसमें वो शिफ्ट हो रहा होगा फॉर एम्प्लॉयमेंट अब्रॉड, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो 183 डेज के क्राइटेरिया के मुताबिक वो वहां पे रेजिडेंट इंडिविजुअल बन रहा है। तो ये भी एग्जेम्पशन स्पेसिफिक दी हुई है। तो ये दोनों एग्जेम्पशन मेरा ख्याल है तमाम हमारे जो भी कुलीग्स दोस्त बाहर काम कर रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है कि एक वो एग्जेम्पशन कि जब आप बाहर की एम्प्लॉयमेंट खत्म करके पाकिस्तान वापस आएंगे तो अगर चार साल आप नॉन रेजिडेंट रह लिए और पांचवें साल में आप बाहर से कोई रेजिडेंट बन गए और बाहर की इनकम लाएंगे तो इट विल नॉट बी टैक्स्ड इन पाकिस्तान। सिमिलरली जब आप पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं, इवन अगर आप रेजिडेंट इंडिविजुअल हैं पाकिस्तान के, बट स्टिल अगर आप बाहर से कोई सैलरी इनकम अर्न करते हैं, इट्स एग्जेम्पशन इज ओनली फॉर सैलरी इनकम। अगर मैं बाहर कोई बिजनेस इनकम करता हूं तो वो एग्जेम्प्ट नहीं होगी, लेकिन अगर मैं बाहर सैलरी इनकम ले रहा हूं तो वो इनकम जो होगी वो एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स हो जाएगी ओनली इन दैट ईयर जिस ईयर में मैं शिफ्ट हो रहा हूं और अब्रॉड जाके जॉब कर रहा हूं। ये हमने डिस्कस कर लिया कि जो भी हमारे नॉन रेजिडेंट होंगे उनकी अगर कोई भी पाकिस्तान सोर्स इनकम होगी और वो अगर हमारे यहाँ इस वक्त जो है वो बेसिक एग्जेम्पशन दी हुई है कि अगर 4 लाख रुपए तक की नॉन सैलरीड इनकम है तो वो एग्जेम्प्ट होगी और अगर सैलरीड इनकम है तो 6 लाख रुपए तक की एग्जेम्पशन है। अगर इससे ज्यादा कोई पाकिस्तान सोर्स इनकम कर दी तो ये वो पर्सन जो होगा वो लायबल होगा पाकिस्तान में रिटर्न देने के और उसने अपनी इनकम को डिक्लेयर करना है। इसी तरह अगर कोई इनकम उसकी ऐसी है जो फाइनल टैक्स में हो रही है, लाइक उसको कोई डिविडेंड मिल गया है, कोई रॉयल्टी इनकम आ गई है, तो उस सिचुएशन में भी उसने अपनी रिटर्न जो है वो फाइल करनी। लेकिन इसके अलावा कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट है जिसका मैं चाहूंगा कि मेरे तमाम दोस्तों का ख्याल रखना चाहिए कि अगर आप पिछले 2 साल में रिटर्न दे रहे हैं तो आपको नेक्स्ट ईयर में रिटर्न देनी है एक्सेप्ट फॉर सर्टेन एग्जेम्पशन जो हम आगे जाके डिस्कस करते हैं। तो अगर कोई पर्सन कंटिन्यूटी में रिटर्न दे रहा है और वो नॉन रेजिडेंट बन गया है तो उसको नेक्स्ट ईयर में भी रिटर्न फाइल करनी है। अब कोई आपके पास लॉसेस का कैरी फॉरवर्ड है जिसको क्लेम करना चाहते हैं तो भी रिटर्न देनी है। पाकिस्तान के अंदर आपकी मोटर व्हीकल है 1000 cc एंड अबव की तो उस सिचुएशन में भी आपने पाकिस्तान में रिटर्न देनी है। और अगर आप पाकिस्तान के NTN होल्डर हैं, आपका नेशनल टैक्स नंबर इशू हुआ है तो इस सिचुएशन में भी आपने पाकिस्तान में रिटर्न देनी है इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आपकी इनकम है या नहीं है। तो ये नॉन रेजिडेंट्स को अगर इन कैटेगरी के अंदर आ रहे हैं तो आपने अपनी रिटर्न फाइलिंग की ऑब्लिगेशन को पूरा करना है पाकिस्तान के अंदर। इस वक्त मेरे कोई दोस्तों से सब बाहर जितने होते हैं उनको जब डिस्कशन हो रही होती है, प्रैक्टिकली एक और बड़ा चैलेंज जो उनको फेस हो रहा होता है कि वो पाकिस्तान में अगर बैंकिंग अकाउंट अगर खोलना है कोई और फॉरेन करेंसी खोलना है तो अब ओनली फॉरेन करेंसी अकाउंट फाइलर्स का ओपन होता है और नॉन फाइलर्स के लिए वो अकाउंट ही ओपन नहीं कर रहे। तो उसमें फिर हम अपने दोस्तों को ये एडवाइस करते हैं कि आप एटलीस्ट अगर पाकिस्तान में कोई इनकम नहीं है तो नील की रिटर्न फाइल कर दें, आप फाइलर बन जाएं। जब आप फाइलर की कैटेगरी में आ जाएं
करेंगे तो उसके दो एडवांटेज होंगे. वन, आप फॉरेन करेंसी अकाउंट ओपन कर सकते हैं और उससे अगर कोई अमाउंट इवन पाकिस्तान के अंदर लेके आनी है या लेके जानी है तो वो दोनों आपके लिए जो होगी वो अलाउएबल होंगी और वो परमिसिबल होंगी. वन थिंग. सेकेंडली, अगर आप पाकिस्तान में पाक रूपी इवन अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं और उसमें कोई कैश ट्रांसफर करते हैं, कोई विड्रॉ करते हैं, डिपॉजिट कर, तो उस पे ऊपर आप कैश विड्रॉल पे या इवन क्रॉस चेक ट्रांजैक्शंस के ऊपर भी नॉन फाइलर की विदहोल्डिंग टैक्स डिडक्ट हो रहा है. तो अगर आप फाइलर बन जाते हैं तो उस विदहोल्डिंग टैक्सेस से भी आपको एग्जेम्पशन मिल जाती है. तो ये बेसिकली एडवांटेजेस हैं. अगर आप फाइलर बनते हैं और यहां रिटर्न फाइल कर देते हैं तो आपको एक तरफ तो ये बैंकिंग कन्वीनियंट हो जाएगी, दूसरा अगर आप इन कैटेगरीज के अंदर कहीं क्वालिफाई कर रहे हैं तो इस सिचुएशन में आपकी ऑब्लिगेशन है और इन केस ऑफ नॉन कंप्लायंस डेफिनेटली वो पेनल्टीज हैं जो आगे हम डिस्कस कर लेते हैं. सिमिलरली, यहाँ एक कोई भी आदमी अगर पाकिस्तान से परमानेंटली शिफ्ट हो रहा है तो उसने एक नोटिस देना होता है टैक्स अथॉरिटीज को कि ये मैं पाकिस्तान छोड़ रहा हूं. ये सेक्शन 114 है जो रिक्वायर करता है कि उसने परमानेंटली लीविंग के टाइम पे नोटिस देना है, और सेक्शन 145 में उसने रिटर्न देनी है जिसमें जो नोटिस ऑफ लीविंग पाकिस्तान और फाइनल टैक्स रिटर्न, क्योंकि ये वो रिटर्न है कि अगर आप फ्यूचर में पाकिस्तान में रिटर्न कंटिन्यू नहीं करना चाहते और पिछले दो साल में चार सालों से आप रिटर्न दे रहे थे, अगर आप 145 की रिटर्न फाइल कर देंगे तो नाउ अब फ्यूचर में आप रिटर्न देने की जिम्मेदारी नहीं है और आपकी फाइल पाकिस्तान की टैक्स अथॉरिटीज में क्लोज कर दी जाएगी. तो ये ऑब्लिगेशन है उन शख्स उस नॉन रेजिडेंट के लिए जो परमानेंटली पाकिस्तान छोड़ रहा है और वो जा रहा है, तो उसको ये अपनी कंप्लीट कर लेनी चाहिए ताकि उसकी कंप्लायंसेस जो है वो कंप्लीट हो जाए. अच्छा, ये एक मैंने एक स्लाइड बनाई है जस्ट फॉर योर गाइडेंस पर्पसेस कि अगर कोई जो हमारे मेंबर्स हैं, क्योंकि जाहिर है हमारे जितने भी मेंबर्स हैं उन सब ने पाकिस्तानी लॉ भी पढ़ा हुआ है, वो टैक्स सिस्टम से भी फेमिलियर हैं और वो अगर चाहें तो अपनी रिटर्न्स खुद फाइल कर सकते हैं. उसके लिए जस्ट आपको करना ये है कि पहले FBR के पोर्टल पे जाके आपको सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवानी है उनके साथ. यहाँ मैंने स्लाइड के ऊपर लिंक भी डाल दिया है जिस लिंक को लिंक क्लिक करके आप वहां FBR के पोर्टल पे जा सकते हैं और वहां पे अपना खुद प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं. यस, जब आपने ये काम शुरू करना है तो उस वक्त आपने कोशिश करनी है कि पाकिस्तान में एक सेल नंबर, क्योंकि आपको एक्चुअली FBR कुछ कोड भेजता है जो पाकिस्तान के अंदर जो टेलीफोन होगा उसके ऊपर एक कोड आता है जो आपने वहां पे फिल इन करना है. तो पाकिस्तान में किसी पर्सन के साथ कॉन्टेक्ट में रहे, कोई एक नंबर यूज कर लें जो प्रीवियसली यूज नहीं हुआ NTN लेने के लिए, तो उस नंबर के ऊपर एक वो कोड भेज देंगे, एक ईमेल के थ्रू कोड आएगा और फिर आप यूज करके और डायरेक्टली पोर्टल पे अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं. वंस यू आर रजिस्टर्ड विद द FBR, आपका NTN और वो सारा प्रोफाइल अपडेट हो गया है, तो उसके बाद आप रिटर्न ओपन करके आप रिटर्न खुद फाइल कर सकते हैं. क्योंकि हमारे लोगों ने डेफिनेटली पाकिस्तानी लॉ भी पढ़ा हुआ है, हमारे मेंबर्स के को नॉलेज भी है, तो आई थिंक इट विल बी क्वाइट इजी फॉर यू पीपल कि अगर कोई भी चीज आ रही होती है तो आप इसको यूज करके रिटर्न फाइल कर सकते हैं. हमारी जो ये जस्ट फॉर योर एक ओवररन के लिए मैंने जस्ट एक चीज रखी कि पाकिस्तान में नॉर्मली रेंटल इनकम आ रही होती है. अगर कोई लोग हैं जो बाहर रह रहे हैं, उनकी यहाँ प्रॉपर्टी है और वो प्रॉपर्टी के ऊपर अगर कोई इनकम आई है तो उसके ऊपर ये टैक्स रेट जो होंगे ये अप्लाई होंगे जो हमारे पाकिस्तान के अंदर हैं कि 2 लाख से लेकर 6 लाख तक 5% है और इसी तरह 6 लाख से लेकर 10 लाख और ये सारी स्लैब रेट दी हुई है जिसकी बेसिस के ऊपर वो अपनी रेंटल इनकम को टैक्स करवा सकता है. एक चॉइस ग्रॉस रेंटल इनकम को टैक्स कर दें बाय यूजिंग दीज रेट, और दूसरी चॉइस ये है कि अगर आप नेट इनकम पे टैक्स करवाना चाहते हैं आफ्टर डिडक्टिंग सर्टेन डिडक्शंस लाइक जैसे 1/5 रिपेयर अलाउंस है और आपका कोई मार्कअप आपने पे कर दिया जो लोन लेके अगर प्रॉपर्टी पे की या प्रॉपर्टी टैक्स किया, अगर माइनस करेंगे तो फिर रेट नॉर्मल हो जाएंगे, फिर ये रिड्यूस रेट नहीं होंगे. तो रेंटल इनकम में चॉइसेस हैं कि या ग्रॉस को रिड्यूस रेट पे टैक्स करवा लें या नेट इनकम को फुल रेट पे टैक्स करवा लें, तो ये चॉइसेस अवेलेबल है. सिमिलरली, आपका जो अगर पाकिस्तान में कोई इंटरेस्ट इनकम आती है, हम इसको टैक्स लैंग्वेज में प्रॉफिट ऑन डेट कह रहे होते हैं, तो उसके टैक्स रेट 15%, 17.5 ये स्लैब रेट है मुख्तलिफ कैटेगरीज ऑफ लेवल के, तो उस पे हो जाता है.
डिविडेंड के ऊपर भी अगर पाकिस्तान में कोई आ रहा है तो आपका 15% 7.5 या 25 ये तीन रेट हैं मुख्तलिफ कैटेगरी के लिए, इस पे टैक्स हो जाएंगे। और कैपिटल गेन आपके अगर कोई आपने प्राइवेट कंपनी या लिस्टेड कंपनी के शेयर बेचे हैं तो वो कैपिटल गेन में टैक्स हो जाते हैं। तो ये जनरल वो सोर्सेज ऑफ इनकम है जो हमारे नॉन रेजिडेंट जितने दोस्त हैं उन्होंने अगर कोई पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की हुई है और कोई चीज है तो उसकी ये फाइलिंग रिक्वायरमेंट बनती है। इसके अलावा जो टॉपिक है अभी इशफाक भाई ने भी थोड़ा सा टच किया कि वेल्थ स्टेटमेंट दैट इज वन ऑफ द पार्ट एंड पार्सल ऑफ द इनकम टैक्स रिटर्न, और इसका लेकिन जो सेक्शन है वो अलग सेक्शन है, सेक्शन 116 है जो इसको डील कर रहा होता है, और उसमें जो मैंडेटरी रिक्वायरमेंट प्रोवाइड की गई है फाइलिंग ऑफ वेल्थ स्टेटमेंट के लिए वो रेजिडेंट इंडिविजुअल्स के लिए की गई है। मीनिंग देयर बाय के जो नॉन रेजिडेंट्स होंगे उनके ऊपर मैंडेटरी नहीं है कि वो अपनी वेल्थ स्टेटमेंट सबमिट करें। वेल्थ स्टेटमेंट है क्या कि जिसके अंदर आप टोटल एसेट्स एंड टोटल लायबिलिटीज एज ऑफ द लास्ट डे ऑफ योर जो टैक्स ईयर होगा उसकी एक डिटेल सबमिट करते हैं, जिसके अंदर आपके अपने नाम पे जो एसेट्स हैं वो भी रिपोर्ट करते हैं, आपके डिपेंडेंट चाइल्ड जो होंगे या स्पाउस के नाम पे जो एसेट्स हैं उनको भी रिपोर्ट करेंगे और उसकी रिलेटेड लायबिलिटीज भी दे देंगे। अब ये नॉन रेजिडेंट के लिए ऑल्दो मैंडेटरी नहीं है लेकिन हमारा जो टैक्स रिटर्न का फॉर्म है फ्रेंकली जो 19 और 20 ये लास्ट ईयर में भी ये इशू था, करंट ईयर में भी ये इशू है कि हमारा वेल्थ इनकम टैक्स का रिटर्न फॉर्म उस टाइम तक अपलोड नहीं होता जब तक आप वेल्थ स्टेटमेंट को फिल नहीं कर रहे होते। तो फिर वो नॉन रेजिडेंट को भी आप कह लें बाइंडिंग बन जाती है कि उसको वो फॉर्म फिल करना है और वो जो है उसकी डिक्लेरेशन करनी है। इसमें ऑल्दो देयर आर नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो इसमें आ रहे होते हैं कि फर्ज किया मैं नॉन रेजिडेंट हूं और मेरी कोई बाहर की इनकम है जो पाकिस्तान के टैक्सेशन के स्कोप में भी नहीं आती, मुझे पाकिस्तान में उस पर टैक्स भी नहीं देना, और मैंने उस बाहर की इनकम को यूज करके आउटसाइड पाकिस्तान कोई एसेट क्रिएट किया तो क्या मुझे वो एसेट रिपोर्ट करना है इस वेल्थ स्टेटमेंट में या नहीं करना? तो इस पे डेफिनेटली ये डिबेट चल रही है। अगर आप इसकी जो स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट देखें तो वो कहता है रिक्वायरमेंट बताती है कि टोटल एसेट्स एंड लायबिलिटीज, एंड टोटल मीन कि आपने जो भी टोटल आपके एसेट्स हैं वेदर इन पाकिस्तान और आउटसाइड पाकिस्तान आप रिपोर्ट करें, एक व्यू ये हो सकता है। दूसरा व्यू ये हो सकता है इसके ऊपर कि क्योंकि मैं पाकिस्तान के लॉ को फॉलो कर रहा हूं तो जो एसेट्स एंड लायबिलिटीज मेरी इनकम पाकिस्तान के टैक्स रिजीम के एम्बिट में आती हैं उससे रिलेटेड अगर कोई एसेट और लायबिलिटी है तो मुझे वो रिपोर्ट करनी है। तो मैं जो इनकम पाकिस्तान लेके आ गया मैं उससे अगर कोई एसेट मैंने क्रिएट किया पाकिस्तान के अंदर तो मैं वो रिपोर्ट करूं, या अगर कोई मेरी पाकिस्तान में एक एसेट था उसे बेच के मैंने बाहर जाके कोई एसेट क्रिएट कर लिया तो उसको रिपोर्ट कर दूं। लेकिन अगर कोई इनकम बाहर अर्न की उस पे टैक्स भी मैंने बाहर दिया, पाकिस्तान में मेरी रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट भी नहीं है और उसका एसेट भी मैंने बाहर क्रिएट किया तो अगर मैं उसको नहीं भी रिपोर्ट करता तो मेरी कोई डिफॉल्ट नहीं है अंडर द लॉ। तो दीज आर द टू ओपिनियंस फ्रेंकली जो इसके ऊपर हम लेते हैं डिपेंडिंग अपॉन द केस टू केस बेसिस के जिसके लिए जो भी रिक्वायरमेंट हो, क्योंकि ऑब्वियसली एवरी पर्सन वॉन्ट्स कि जब मैं रिटर्न फाइल कर दूं तो मुझे टैक्स डिपार्टमेंट की क्वेरीज मिनिमम आए, मुझे कोई नोटिस ना इश्यू हो जाए, मुझे कोई एक्सप्लेनेशन ना हो, तो उसकी बेसिस के ऊपर आप लोग डिसाइड करके और अपनी वेल्थ स्टेटमेंट जो है वो सबमिट कर सकते हैं। दिस इज द बेसिकली पेनल्टीज जो हमारी नॉन कंप्लायंस की है और ये पेनल्टी काफी बड़ी है, इसलिए मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपकी फाइलिंग ऑब्लिगेशन पाकिस्तान में बनती है तो आप उसको ड्यूली कंप्लाई करें, क्योंकि इन केस ऑफ नॉन कंप्लायंस कंप्लायंस जो है वो इसकी जो नॉन फाइलिंग की पेनल्टी है वो 0.1% ऑफ द टैक्स पेएबल फॉर ईच डे ऑफ डिफॉल्ट है, सब्जेक्ट टू मिनिमम ऑफ 40,000 रुपीज पेनल्टी एंड मैक्सिमम ऑफ 50% ऑफ टैक्स पेएबल। ये आपकी जो है वो रिटर्न फाइलिंग की पेनल्टी है, एंड इसी तरह अगर वेल्थ स्टेटमेंट सबमिट नहीं करते तो उसके ऊपर भी 0.1% ऑफ द टैक्स पेएबल फॉर ईच वीक,
ये वीक की बेसिस के ऊपर टैक्स लगता है और 100,000 rupees विच एवर इज हायर, तो आपका मिनिमम 100,000 की तो पेनल्टी चार्ज हो जाती है अगर आपकी वेल स्टेटमेंट की कोई ऑब्लिगेशन है और वो आप फाइल नहीं कर रहे होते। तो इन ऑर्डर टू अवॉइड दीज पेनल्टीज, डेफिनेटली अगर आप लोगों की जो भी फाइलिंग रिक्वायरमेंट है उसको ड्यूली कंप्लाई करना चाहिए। इसमें क्योंकि आपने आप सब, क्योंकि जो भी हमारे पाकिस्तानी दोस्त हैं वो हमारे टैक्स सिस्टम को भी समझते हैं और हम कई दफा एज अ टैक्स प्रोफेशनल हम इसके ऊपर बहुत डिबेट भी करते हैं कि जिस ये वही प्रॉब्लम है कि जो आदमी टैक्स नेट में चला जाता है फिर क्वेश्चनिंग भी उसी को होती है और कल को पूछा भी उसी से जाएगा, और अगर कोई आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड वाली कहानी है और कहीं अगर टैक्स नेट में नहीं है तो उससे कोई क्वेश्चन नहीं होगा। तो सो द पीपल हु आर नाउ फाइलिंग द रिटर्न्स, उनको ये भी रखना है कि अपना रिकॉर्ड जो है वो प्रॉपरली मेंटेन करें। जैसे मैंने पहले रिक्वेस्ट की कि आप लोग इस चीज को जरूर ध्यान में रखें कि जो भी बाहर की इनकम को मैंने पाकिस्तान लेके आना है उसको बैंकिंग चैनल से लेके आना है, तो बैंक की अपनी ट्रेल कंप्लीट रखनी है ताकि मैं बहस कह सकूं कि ये मेरी एम्प्लॉयमेंट थी बाहर, वहां से मैंने ये इनकम अर्न की, बैंकिंग चैनल से मैं पाकिस्तान लेके आया, इससे मैंने ये एसेट क्रिएट किया या ये स्पेंडिंग की मैंने, तो उसकी डिटेल जो होगी वो आपको कंप्लीट रखनी चाहिए, उसका रिकॉर्ड आपके पास पूरा होना चाहिए। क्योंकि अब जो भी चीजें आ रही होती हैं वो तमाम प्रोसीडिंग, एक तो जो लोग अभी इशफाक भाई ने 116A का जिक्र किया कि जो पाकिस्तानी रेजिडेंट हैविंग एसेट्स अब्रॉड है तो उनके लिए एक उन्होंने स्पेशल जोन बना दिए AEOI जोन जो है, तो इस जोन में इवन हमारे जो सिटीजंस ऑफ पाकिस्तान है और उनके बाहर कोई एसेट्स की रिपोर्ट हुई है तो वो भी उसी जोन में जा रहे हैं, क्योंकि ये लोग क्या कर रहे हैं कि तमाम फॉरेन ज्यूरिसडिक्शन से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं और उसकी बेसिस के ऊपर अगर कोई फॉरेन एसेट्स पाकिस्तानी सिटीजंस के हैं तो उनको नोटिसेस इशू हो रहे हैं कि आपके ये एसेट्स हैं और आपने टैक्स में रिपोर्ट नहीं किए हुए, तो इन बेसिस के ऊपर क्योंकि काफी ज्यादा प्रोसीडिंग्स हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है, तो तमाम लोग जो जिनकी रिटर्न फाइलिंग की ऑब्लिगेशंस हैं वो अपना रिकॉर्ड भी प्रॉपरली मेंटेन रखें, अपनी फाइलिंग रिक्वायरमेंट भी जो है वो कंप्लीटली फुलफिल कर रहे हों। और इसमें फ्रेंकली अगर आप लोगों को हमारे से कोई असिस्टेंस रिक्वायर्ड हो, इवन एट आईकैप लेवल यू आर आर मेंबर्स, यू आर आर पार्ट, हम आप लोगों के लिए हर तरह की असिस्टेंस, इसमें जो भी हेल्प आउट हो सकता है वो हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। मजीद कोई आपके क्वेश्चंस होंगे वी कैन रिस्पॉन्ड आपको उसमें कोई आपको, ये मेरे ख्याल है ये हमारी प्रेजेंटेशंस भी आईकैप फोरम से जो है वो आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाएंगी, जैसे प्रेसिडेंट साहब ने शुरू में कहा, तो उस पर आपको कोई क्वेश्चन आता है कोई चीज होती है तो वी आर अवेलेबल फॉर योर असिस्टेंस। So thank you very much, all of you. Thank you, Ali Latif Saab. Over to you. Thank you, Vaisav. आप जरा available रहिएगा, कुछ questions भी हैं members के जो I would request you to answer as well. और कुछ तो अब हमारे पास काफी members के questions आ गए हैं, कुछ comments भी हैं, कुछ questions भी हैं. कुछ मैं भी अपने व्यूज दूंगा और अवैध साहब से कंफर्म भी हम कर लेंगे। अच्छा, एक ऊपर व्यू है कि क्या कोई ऐसा तरीका है कि हम विदाउट रिटर्न फाइलिंग एटीएल लिस्ट में आ जाएं? जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है ऐसा कोई तरीका नहीं है, और ये वो चाहते हैं कि हमने पहले रिटर्न फाइल की हो तो हम एटीएल हमेशा रहें, ऐसा कोई तरीका नहीं है। इसको मेरा ख्याल है अवैध साहब भी कंफर्म कर देंगे कि विदाउट फाइलिंग आप एक्टिव टैक्स पेयर नहीं बन सकते। अब ऐसा आपका इसके ऊपर यही सेम ही ख्याल है सर? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही फरमाया। एक्चुअली एक्टिव टैक्स पेयर्स की लिस्ट जो है वो ईयरली बेस पे अपडेट होती है, और जैसे ही रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट खत्म हो जाती है तो उसके बाद वो अपडेट हो जाती है, और उसको कुछ 1 week या 2 weeks के बाद वो जो लोग हैं वो ATL के ऊपर आ जाते हैं। तो आपको जिस ईयर में रिटर्न फाइल करेंगे उसके बाद आप एक्टिव टैक्स पेयर रहेंगे, और वो फॉरएवर नहीं है, वो वंस फाइल्ड तो वो एक साल के लिए एक्टिव है, नेक्स्ट ईयर में फिर आपकी दोबारा रिक्वायरमेंट आ जाएगी। एक एक जनरल क्वेश्चन है ये, मैं तो उसको ऐसे कोई मासूमाना सवाल कहूंगा, और वैसा देखेंगे वो हमारे वाली वर्दी मेंबर हैं, उन्होंने कहा जी मैं क्या FBR को इन्फॉर्म करूं कि मैं नॉन रेजिडेंट हूं, तो मेरा ख्याल है इस पे वैसा बता देंगे, मेरा ख्याल ऐसी कोई नॉर्म रिक्वायरमेंट इसको मैं जवाब दूं अली सर जी, आप प्लीज मैं ऐसे तफरी में तफरी वाला जवाब दे दूं,
उनको कहें मौत के फरिश्ते को घर का दरवाजा नहीं दिखाते। सर मैं तो इस पे, मैं तो इसको लाइटर जोक में कह रहा था कि वो आपको याद ही, हम सब एक प्रोफेशन में जोक है कि दरवाजे में से सारे गुजरे जा रहे होते हैं, तो दरवाजे से पूछता है कि मैं गुजर जाऊं तो साइड पे खड़ा कर देता है। मैं कह रहा हूं मौत के फरिश्तों को घर का दरवाजा ना दिखाते। सर आई शेयर योर व्यूज, लेकिन वैसा के भी हम व्यूज ले लेते हैं। जी वैसा आप बताएं। इसमें एक्चुअली ये है कि जो आपका, हमारे यहाँ सिस्टम ये है कि जब हमने रिटर्न फाइल करनी होती है तो उससे पहले हमारा एक टैक्स प्रोफाइल होता है। टैक्स जो उसने फाइल करनी है उसने टैक्स प्रोफाइल में डिक्लेयर करना है कि मैं रेजिडेंट हूं या नॉन रेजिडेंट हूं, क्योंकि उसकी टैक्सेशन उसी कैटेगरी में होनी है। तो अपने अगर आप आज रेजिडेंट हैं और नेक्स्ट ईयर में नॉन रेजिडेंट हो रहे हैं तो आपको अपना प्रोफाइल अपडेट करना है और वहां जाके बताना है कि मैं नॉन रेजिडेंट हो गया हूं, क्योंकि अदरवाइज आपके ऊपर प्रोविजंस टैक्स कैलकुलेशन डिफरेंट वे में होगी। तो इट यस, ये क्वेश्चन उनका ठीक है कि उन्होंने इन्फॉर्म करना है, बल्कि इन्फॉर्म कैसे करना है कि अपना टैक्स प्रोफाइल जाके अपडेट करना है और उसके अंदर अपना नॉन रेजिडेंशियल स्टेटस को एक्टिव करवाना है वहां। एक और से जो के दो तीन क्वेरीज जनरल हैं कि अगर हम जिस तरह आपने प्रोसीजर बताया, हम अगर एनटीएन रजिस्टर कर देते हैं तो क्या हम एटीएल या एक्टिव टैक्स पेयर हो जाएंगे? मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है, आपको सिर्फ रिटर्न फाइलिंग के बाद ही आप एक्टिव हो सकते हैं। इस पर वैसा भी बेहतर कंफर्म कर देंगे। बिल्कुल अली साहब, आपने वेरी राइटली सेड बाय यू के वो तो एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तो सिर्फ अथॉरिटी देगा रिटर्न फाइल करने की, एक्टिव टैक्स पेयर बनेंगे जब आप रिटर्न फाइल कर देंगे। कुछ लोग मेरा ख्याल है शायद जरा वैसा की प्रेजेंटेशन देख के घबरा गए हैं कि जी हमने जाते हुए बताया नहीं एफबीआर को और हमें 5-5, 6-6, 7-7 साल हो गए, हमने नोटिस नहीं दिया जाते हुए, तो शायद वो घबरा रहे हैं। लेकिन इसमें वैसा आपको बेहतर व्यूज देंगे, लेकिन टेक्निकली 6 ईयर्स का ओल्ड केस एज सच ओपन नहीं हो सकता। लेकिन वैसा आपको बता दें, अगर आप 10 साल से बाहर हैं और आपने जाते हुए नहीं ओमिशन की और किसी ने नहीं पूछा, आई थिंक यू कैन गेट अ फ्री पास फ्रॉम एफबीआर। लेकिन ओवर टू यू वैसा, आपका इस पे क्या व्यूज है सर? इसमें बिल्कुल ये सही अली आपने कहा। एक तो देखें ये रिक्वायरमेंट, मजॉरिटी जो हमारे पाकिस्तानी सिटीजन जब बाहर जा रहे होते हैं तो मजॉरिटी उसको फुलफिल नहीं करते, और टैक्स डिपार्टमेंट में मैंने कभी फ्रेंकली इसकी नॉन कंप्लायंस के ऊपर पेनल्टी लगते नहीं देखी। यस, इसका सिर्फ प्रॉब्लम क्या होता है कि जब मैं रिटर्न फाइल कर रहा था और सडनली मैं बाहर चला गया और मैं भूल के चला गया कि यार यहां मेरी फाइलिंग रिक्वायरमेंट थी, तो डिपार्टमेंट आपको नोटिसेस दे देता है उन ईयर्स की जिनकी आपने रिटर्न नहीं फाइल की होती। तो अगर आप नोटिस दे के जाएंगे, आखिरी रिटर्न दे जाएंगे, तो आपका केस स्ट्रांग होगा कि अब मैंने अगले पीरियड की रिटर्न नहीं फाइल करनी। लेकिन अगर वो नोटिस देगा तो फिर आपको निल की रिटर्न, आप उस वक्त एविडेंस देंगे कि मैं पाकिस्तान में नॉन रेजिडेंट, पाकिस्तान के लिए नॉन रेजिडेंट था और पाकिस्तान में कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं था, तो इस सिचुएशन में मैं निल की रिटर्न फाइल करके और फाइल वहां क्लोज करवाऊंगा। तो जस्ट एक प्रोसीडिंग्स की हैसल हो सकती है नंबर वन, और ये भी कितने साल हो सकती है, क्योंकि 6 साल का हमारे यहाँ, यानी हमारे यहाँ लॉ ये कहता है कि जिस ईयर की आपने रिटर्न फाइल की है उसके 5 साल तक वो रिटर्न ओपन हो सकती है, तो वो प्रोसीडिंग हो सकती है। अगर कोई नॉन फाइलर है तो उससे पिछले 10 सालों तक की प्रोसीडिंग ओपन हो सकती है। तो ओपन ईयर्स के अंदर जाहिर है प्रॉब्लम आ सकता है। अगर आपके कोई पाकिस्तान में इनकम थी, प्रॉब्लम किस सेंस में आएगा, अगर पाकिस्तान में कोई इनकम थी और पाकिस्तान में कोई एसेट क्रिएट हुए हुए थे जिनकी डिक्लेरेशन नहीं हुई हुई, तो वहां आपको पूरी डॉक्यूमेंट्री ट्रेल और पेपर वर्क पूरा होना चाहिए। इट कैन बी सेटल्ड, इट कैन बी एक्सप्लेन टू द टैक्स अथॉरिटीज। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसपे कोई बहुत सिवियर कॉन्सिक्वेंसेज हो जाएंगे। हाउएवर, लेकिन उनको टैक्स डिपार्टमेंट की प्रोसीडिंग्स अटेंड करनी पड़ेंगी और वहां कंप्लायंस करवानी होगी। थैंक यू वैसा बच्चे। इसके अलावा एक मेरा शायद कंफ्यूजन थी किसी मेंबर को कि जी इफ आई एम स्टे इन पाकिस्तान इज लेस देन 120 डेज और मेरे लास्ट 3 ईयर स्टे इज मोर देन 65, क्या मैं रेजिडेंट हूँ? इसमें मैं क्लैरिफाई कर दूं, तोला साहब और वैसा ने दोनों दिए प्रेजेंटेशंस में भी आप देखिएगा, इसमें लॉ बड़ा क्लियर है कि ये कॉन्करेंट कंडीशन है कि आपका ड्यूरिंग द ईयर भी 120 डेज एक्सीड हो और साथ आपके 4 ईयर्स में 365 हो, तब ये कंडीशन इन इफेक्ट आएगी। जस्ट बिकॉज आपका, अगर आपका करंट ईयर में 120 डेज नहीं पूरे हुए तो वो कंडीशन इन इफेक्ट नहीं आएगी, तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज है। अच्छा, उसके बाद आपका एक जनरल से सोशल मीडिया पर डिस्कशन है, मेंबर्स ने क्वेश्चन नहीं किया लेकिन मैं इस पे तोला साहब और वैसा साहब के भी व्यूज लूंगा। मेंबर्स आर एक्सपेक्टिंग के बिकॉज ऑफ कोरोना कुछ लोग शायद पाकिस्तान आ गए थे और वो उन्होंने 183 डेज को भी ब्रेक किया है,
क्या जहां तक मेरी नॉलेज है अभी तक एफबीआर नहीं या वर्ल्ड ओवर एज सच आपके रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट की डेफिनेशन में बिकॉज ऑफ कोरोना स्टे कोई चेंजेस नहीं आई. तो लोग पूछना चाह रहे हैं क्या कोई ऐसी है डिस्कशन अंडर एफबीआर या कुछ हो. ये सोशल मीडिया में काफी क्वेश्चन है कि यहाँ रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट की डेज में कोई आप रिलैक्सेशन देख रहे होंगे. पहले तोला साहब और फिर अवैध साहब व्यूज दे दें इस पे. देखिए सबसे पहली बात है कोरोना के स्पाइक के बाद पाकिस्तान का एक बजट आ चुका है और अगर कोई अमेंडमेंट करनी होती तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसी बजट के थी. एज सच देयर इज नो चेंज और देयर इज नो जस्टिफिकेशन व्हाटसोएवर टू हैव अ चेंज बिकॉज कि जब आपने अपनी रेसिडेंसी चेंज की है ऑब्वियसली व्हेन यू हैव शिफ्टेड टू पाकिस्तान यू आर ऑब्लिगेटेड एज पर पाकिस्तान. अगर आप देखेंगे तो ये डिफरेंट मॉडल जिसको मैंने अपने स्लाइडों में दिया हुआ है उसमें भी ये सारी चीजें मौजूद है कि इसका लिटमस टेस्ट किस तरीके से हम डिटरमाइन करते हैं. और जैसे आपने पहले क्वेश्चन किया था कि 120 दिन वाला जो टेस्ट है वो भी दो साल पहले ही ऐड किया गया था उसमें ना. और इसलिए किया गया था ये भी कि काफी ऐसा होता था कि 182 डेज के बाद या 180 डेज के बाद मल्टीपल सिटीजनशिप्स होती थी और वहाँ यानी कि स्पेशली मिडल ईस्ट में जहाँ पर देर इज नो फाइलिंग रिक्वायरमेंट तो लोग वहाँ चले जाते थे तो डिनायल हो जाता था. उसको पहले 90 दिन किया गया था और फिर 90 दिन के बाद फाइनेंस बिल में 90 डेज के बाद ये 120 डेज कर दिया गया था. एनोमली कमेटी जो हमने इनको सजेशन दी थी जिसको मैं चेयर कर रहा था ओएस साहब हमारे साथ मेंबर थे और प्रेसिडेंट साहब भी हमारे मेंबर थे इफ्तिकार दास साहब. तो ये आई कैप की रिकमेंडेशन पे From 90 to 120 days हुआ था और अब मैं ये समझता हूँ कि कोई इसमें changes नहीं है. अब अगले साल बजट आना है उसमें देखते हैं या कोई अगर special finance ordinance आता है तो फिर अलग बात है कोई changes आएंगी. But I don't think there will be any change and to the best of my knowledge पूरी दुनिया में कहीं ये change. इसमें मैं जस्ट अशफाक भाई ने डेफिनेटली वेरी राइटली एक्सप्लेन कर दिया और बड़ा अच्छे वे में. मैं एक चीज जस्ट ऐड कर दूं कि एक तो हमारे हबीब साहब भी बहुत इसके ऊपर कंसर्न थे, हमारे बहुत सीनियर मेंबर हैं और उन्होंने मेल्स भी भेजी थी इसी टॉपिक के ऊपर. और ये क्वेश्चन हमारे साथ पिछली दफा भी आया था जब बजट हो रहा था और हमने ये राइटिंग में रिक्वेस्ट भी बोर्ड को की थी. अशफाक भाई भी साथ थे, हम लोग बोर्ड के साथ भी हमने ये इशू टेकअप भी किया था लेकिन बोर्ड ने इसके ऊपर क्योंकि कोई ऐसा नहीं ले रहा था कि इसकी बेसिस के ऊपर कोई रिलैक्सेशन करेंगे तो हमें कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है फ्रेंकली एट दिस मोमेंट कि कोई भी ऐसी चेंज जो आएगी. मैं अलबत्ता अली साहब एक चीज जरूर अपने मेंबर्स को और भी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा हमारे ओवरसीज मेंबर खास तौर पे कि आप लोगों के कोई भी इश्यूज अगर हैं टैक्स रिलेटेड वो आप क्योंकि आप हमारी ये फिस्कल लॉज कमेटी को लिख दें, आप मुझे लिख दें, हम डेफिनेटली एक तो जो अपकमिंग बजट है उसके अंदर इन इश्यूज को दोबारा भी टेकअप करेंगे और आप में से कोई अगर उसके अंदर कोई इवन मेंबरशिप के लिए भी आना चाहता है काइंडली तो मोस्ट वेलकम क्योंकि हमें ताकि आप लोगों के जो इश्यूज हैं उनको हम प्रॉपरली वहां पे टेकअप कर सके. तो जो भी हमारे ओवरसीज दोस्त हैं मेंबर्स हैं उनके जो भी टैक्स रिलेटेड इश्यूज हैं जो पाकिस्तान वो समझते हो कि बजट में ये चेंज आनी चाहिए या ये होना चाहिए उसके ऊपर भी वो राइट अप जो है वो हमें भेज दें तो हम इंशाल्लाह अपकमिंग बजट के लिए भी उस मटेरियल के सपोर्ट लेंगे. थैंक यू वैसे वैसा भी एक तरह कंफ्यूजन है मेंबर्स को वो आप क्लेरिफाई कर देंगे. इसमें सर लोगों का जितना व्यू था कि जी आपने दोनों में प्रेजेंटेशंस में बताया है कि 400,000 तक के लिए आपको एग्जम्पशन है पाकिस्तान सोर्स इनकम की, वो लोगों का व्यू शायद वो इसको थोड़ा सा क्रो रिलेट कर रहे हैं बैंक प्रॉफिट यानी प्रॉफिट ऑन डेट के साथ भी और डिविडेंड के साथ भी कि ये हमें उसमें मिलता है और हमारा उसमें नॉन फेलर की वजह से 30% रेट कट रहा है तो आप उस पर बता दें तो उस पर आप जरा अपने व्यूज दे दें क्योंकि शायद जो फाइनल टैक्सेशन वाले हैं उस पर ये एप्लीकेबल नहीं है 400K वाला रूल. अब ऐसा प्लीज आप बता दें और क्या वो पूछ रहे हैं इससे बचने का कोई तरीका है तो सर को अब एडवाइस भी मांग रहे हैं तो वो भी आप बताएं. इसमें जो अगर आप देखें मेरी लाइंस में तो मैंने ऊपर आपको लिखा कि एफटीआर के लिए सेपरेट लाइन डाली. एफटीआर में कोई भी एग्जेम्पशन नहीं है. जो फाइनल टैक्स रिजीम की इनकम है जैसे आपकी डिविडेंड इनकम है या इंटरेस्ट इनकम है या रॉयल्टी इनकम है इसके ऊपर कोई एग्जेम्पशन नहीं है. अदर देन दैट आपकी अगर इनकम है मसलन इसमें ना मैंने आपको प्रॉपर्टी की स्लाइड्स दी, प्रॉपर्टी के अंदर सेपरेट एग्जेम्पशन की लिमिट है 2,00,000 रुपए तक की. इन अगर आपकी किसी और सोर्स में तो वो 4,00,000 रुपए की इनकम है, सैलरी के लिए 6,00,000 की लिमिट है. तो ये लिमिट्स मुख्तलिफ हेड्स ऑफ इनकम के लिए मुख्तलिफ एग्जेम्पशन की लिमिट दी हुई है तो आप उनको देखेंगे.
फाइनल टैक्स रिजीम की कोई भी एग्जेम्पशन नहीं है। और ये यस ये जो 30% आपने कहा इंटरेस्ट के ऊपर, इसके बचने के लिए ये जो मैंने आपको कहा कि आप फाइलर बने एक्टिव टैक्स पेयर में आए तो आपका रेट आधा हो जाएगा, 30% से 15% के ऊपर इंटरेस्ट इनकम जो होगी वो टैक्स हो जाएगी और 50% सेविंग हो जाएगी। तो इसीलिए हमने, मेरे ख्याल ये अशफाक भाई ने जिस तरह ये सेशन अरेंज किया आप तमाम लोगों के लिए कि हम आपको ये करना चाह रहे हैं कि आप वहां बैठ के भी अपनी रिटर्न फाइल करके और ATL में आ सकते हैं, और ATL में आएंगे तो आपको ये सारी सेविंग्स जो होंगी ये एटलीस्ट मिल जाएंगी। एक और क्वेश्चन है सर विद रिगार्ड टू फाइलिंग ऑफ वेल्थ स्टेटमेंट। असल में मेरा मेंबर्स आल्सो हैव टू अंडरस्टैंड कि तोला साहब और वैस साहब ने जो प्रेजेंटेशन दी है वो है एज पर लॉ, और इस पे दोनों का कंबाइंड व्यू है विद रिगार्ड टू वेल्थ स्टेटमेंट। मेंबर्स ये पूछना चाह रहे हैं सर कि जब आपने हमें लॉ में तो बता दिया है लेकिन जब हम एक्चुअल रिटर्न करने जाते हैं तो वेल्थ स्टेटमेंट मैंडेटरी है। ये बिल्कुल मेंबर्स की बात ठीक है, वो एम्बेड हुई हुई है, उसके बगैर आप फाइल ही नहीं कर सकते। तो वो मेंबर्स का व्यू है कि आप लॉ में हमें कुछ बता रहे हैं और प्रैक्टिकली कोई और चीज है। इस पे तोला साहब आप भी अपने व्यूज दें कि हम भी सारे फाइल करें क्योंकि मैंडेटरी है, इस पे तोला साहब आपके क्या व्यूज है। देखिए पहली चीज एक बात याद रखें, रिफंड और रिटर्न जो है इट्स अ बाय प्रोडक्ट ऑफ लॉ, सबसे पहले ये याद रखें। और जैसे ओएस ने आपको बताया कि जी सबसे पहले आपकी प्रोफाइल है, उसमें आपको पहले ये होता था कि रिटर्न के अंदर मेंशन करना होता था रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट, अब आपका वही प्रोफाइल में आ गया। तो प्रोफाइल में जब आपने नॉन रेसिडेंट लिख दिया तो आपकी टैक्सेबिलिटी या एप्लीकेबिलिटी ऑफ लॉ विल बी डिटरमाइंड बाय दैट स्टेचर और स्टेटस। और फिर जब आप जाएंगे और जहां पर मैंने आपको बताया या वैसे आपका भी जो व्यू पॉइंट है वो सिमिलर है कि अगर आपकी एसेट्स पाकिस्तान में है तो हमारा ये व्यू पॉइंट है कि जैसे सेक्शन 115 में कुछ रिक्वायरमेंट दी हुई है उन्होंने कि ये एसेट्स हैं आपके पास तो आपको रिटर्न फाइल करना है। अच्छा वेल्थ स्टेटमेंट जो 116 में आपको ये दिया गया है कि अगर आपके पास पाकिस्तान में प्रॉपर्टी है तो आपको वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करना मस्ट नहीं है। तो हमेशा हम ये कहते हैं कि रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करना तो मस्ट है। अगर आपके पास रिटर्न फाइल करना जरूरी है, अगर पाकिस्तान में एसेट्स नहीं है तो आपको वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करने की जरूरत नहीं है, या अगर नॉन रेसिडेंट है तो जरूरत नहीं है। मगर अगर आप फाइल कर रहे हैं तो फिर आपको पूरे दुनिया के आपके जितने भी एसेट्स हैं वो फाइल करने पड़ेंगे, नॉट अलोन ऑफ पाकिस्तान। बट इसमें भी मेरा व्यू मैं होल्ड करता हूँ, हमारा ये व्यू है। और एक केस में मैं सुप्रीम कोर्ट को ये असिस्ट कर चुका हूँ कि इसमें भी शायद जरूरत नहीं है। आप जानते हो बेहतर वो केस कौन सा है, तो उसमें जरूरत नहीं है। मगर उसमें मेरा ख्याल है मेरा व्यू होल्ड भी किया गया है, और अभी मगर उसको हम पार्ट नहीं बना सकते इस चीज का जजमेंट का। मगर ये ब्रॉड ब्रश एक अंडरस्टैंडिंग हमारी है लीगल फ्रेटर्निटी की भी और हमारी भी है। जिस तरीके से 116 की पेनल्टी के ऊपर था तो हमारे बड़े विजिलेंट लॉयर्स हैं, उन्होंने लाहौर फाइल किया, वहाँ की जो रेवेन्यू को लॉस तो नहीं हुआ, इसमें हमने तो पूरे टैक्स भरे हैं, तो वहां से वो कंडोनेशन भी आ गई। तो व्हाट आई एम सेइंग के टच एंड गो है, मगर आपको वहां स्टेटस जो आप देंगे ना नॉन एक्सीडेंट का, इसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ये मेरा मत। अली मैं एक चीज जस्ट ऐड करना चाहूंगा अशफाक भाई की बात से, मुझे ज़हन में आया कि जस्ट यानी मैं जाहिर है ये हमारा ओपिनियन, तो जैसे अशफाक भाई ने कहा लीगली के नॉन रेजिडेंट ने रिटर्न वेल्थ स्टेटमेंट नहीं देनी, जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है जो हमारे मेंबर्स भी इसको पॉइंट आउट कर रहे हैं कि इवन वहां पे एक फॉर्म है यानी नॉन रेजिडेंट्स डज नॉट हैविंग एनी पाकिस्तान सोर्स इनकम, डज नॉट हैविंग एनी, वो ओपन मेजॉरिटी हमारे जो फॉरनर जो नॉन रेजिडेंट है वो वही फॉर्म फिल करते हैं जिसमें कोई पाकिस्तान सोर्स इनकम नहीं है, उसको भी जब आपने अपलोड करना है तो वो कहता है वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करें, फाइल करें, अब उसके बगैर फाइल नहीं हो सकती। दोस्त हमारे क्या करते हैं, मैं आपको जस्ट एक एग्जांपल देता हूँ कि वो एक जगह पे एक रुपया डालते हैं और तो अपलोड हो जाती है, और फिर उसके साथ एक लेटर लगाते हैं, एक कवर अपलोड हो जाता है उसमें पेपर फाइल करने की, उस पर लिख देते हैं कि बीइंग ए नॉन रेजिडेंट आई एम नॉट रिक्वायर्ड टू फाइल द वेल्थ स्टेटमेंट। और ये जो एक रुपया लिखा है ये जस्ट आपके लिए लिखा है, ये एक रुपया लिखा है, वो इस तरह प्रैक्टिकली कुछ लोग कर रहे हैं। अब ये जाहिर है लीगली, लेकिन मैं एक और चीज भी जरूर एडवाइस करूंगा, हमारे यहाँ ये बड़ा इश्यू फ्रेंकली आता है, अशफाक भाई ने बड़ा सही कहा कि जैसे कोई बाजुकत बाद में केसेस आने शुरू हो जाते हैं, एक आदमी है जिसकी वेल्थ एक्यूमुलेट हो रही है और सब्सिक्वेंटली एक टाइम पे आके आनी है, तो इस बेटर के वो वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करता रहे,
क्योंकि जब फाइल कर रहा है वो रिकॉन्साइल कर रहा है और हर चीज रिपोर्ट कर रहा है, तो कल को अगर उसको ये नहीं पूछा जाएगा कि सडनली तुम्हारे पास एसेट कहां से आए हैं, तो वो कहेगा कि ओवर द पीरियड ये बिल्ट हुए हैं, इस टाइम पे ये चीज आई थी और मैंने रिपोर्ट की हुई है। तो यानी ये दोनों साइड्स हैं जो हमारे मेंबर्स जो है जो अडॉप्ट कर सकते हैं। लेकिन वैसे मैं जस्ट टू एक साहब मैं जस्ट एक क्लैरिफाई कर दूं, आपका अभी भी एक वैसे आपका व्यू तो अभी भी यही है ना कि पाकिस्तान सोर्स इनकम के जो एसेट्स हैं वही सिर्फ आपने वेल स्टेटमेंट में दिखाने हैं, वैसे आप इस अपने व्यू पे तो होल्ड करते हैं ना। मैं इसमें आ जाता हूँ, एक चीज ऐड करते ठीक है। एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल में ये भी हो चुका है कि हमारे एक वर्दी मेंबर उन्होंने एक किसी अपने बहुत खास दोस्त और टैक्स पेयर के लोकल एसेट्स मेंशन किए थे व्हेन ही वाज नॉन रेसिडेंट, एंड व्हेन ही बिकेम रेसिडेंट ही हैज शोड हिज नॉन रेसिडेंट एसेट एज ओपनिंग बैलेंस इन दैट, और जब कंबाइन हुआ तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस आ गया और उसकी वजह से वो बड़े मुश्किल में आए, तकलीफ में। तो ये एक मैं डाउनसाइड आपको बता रहा हूँ, बेहतर यही होता है कि हम जो व्यू होल्ड कर रहे हैं, जो वही साहब ने पहली वाली चीज बताई कि एक रुपया बिस्मिल्लाह, आप बिल्कुल कुछ ना फिक्र करें, जब आप वापस आएंगे आपको सेक्शन 50 और 51 की भी एडवांटेज होगी, 51 की स्पेशली एडवांटेज होगी 2 साल का, वहां जब एडवांटेज होगी तो यू कैन शो कि ये मेरे ओपनिंग एसेट्स हैं, ठीक है। और वहां जब आप ओपनिंग एसेट्स बताएंगे तो फिर उस टैक्स ऑफिसर के पास कोई ऐसा राइट नहीं है कि वो आपसे पूछ सके, बिकॉज वंस यू से कि ये मेरे फॉरेन एसेट्स है उसमें वो कुछ पूछ नहीं सकता। तो मेरा ये व्यू है और ऑब्वियसली ओपिनियन आर लाइक नोजेस एवरीवन एज वन। अशफाक भाई आपका जो व्यू है वो तो कानून रखता है ना, इसलिए आपका व्यू तो दम लगाया है। वो तोला सा मुझे याद कराते रहे हैं, उस केस लॉ का वाला देते रहे हैं, लेकिन हम भी पीछे नहीं हटे। एक तो तोला सा एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को मैं कन्विंस कर चुका हूँ बात पे, बट अनफॉर्चुनेटली वो नीचे ट्रिकल डाउन। अच्छा इसमें तो सब एक और भी है, हम हमेशा हर चीज पाकिस्तान के एंगल में देखते हैं, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है उनके एंगल से, ये तोला साहब आपसे है, इज पाकिस्तान शेयरिंग इंफॉर्मेशन ऑफ इट्स नॉन रेजिडेंट्स लोकल पाकिस्तानी इनकम एंड एसेट्स विद अदर ओईसीडी कंट्रीज, क्या पाकिस्तान बाय कर रहा है इंफॉर्मेशन शेयर? जो प्रोटोकॉल है हमारे वो ये कहते हैं कि रेसिडेंट, अगर बाहर कोई रेसिडेंट है हमारा तो उसको हम देखे, जैसे मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ, इस वक्त एक बड़ा यूके में हमारे जो यहाँ के जो रेसिडेंट टैक्स पेयर हैं उनके यूके में अगर एसेट्स हैं और अगर हम मुझसे मांग हमें देने लाजिम है, ठीक है, अगर इस तरीके से अगर कोई ये पूछ रहा है कि मैं यूके में रहता हूं और मेरे पाकिस्तान में एसेट्स हैं और उसमें कोई इनकम आ रही है तो वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट शेयर करेगी, यस हम करते हैं और ये ऑब्लिगेशन है हमारे ऊपर। मैं कुछ कंट्रीज की आइसोलेशन में मिसाल है, जैसे यूएई की, यूएई ये कहता है, जैसे मैं आपको एक छोटी सी, यूएई ये कहता है कि अगर मेरा रेसिडेंट है वो तो है, अगर पाकिस्तान में भी मेरा कोई अकामा होल्डर बैठा हुआ है यानी कि जो जिसके पास रेसिडेंसी है यूएई की, तो उसकी भी इंफॉर्मेशन मैं आपको शेयर नहीं करूंगा। तो डिफरेंट कंट्री के डिफरेंट लॉज है, मॉड्यूलर ट्रीटी या जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो यही है कि आपको एक्सचेंज, ऑटोमेटिक एक्सचेंज ऑफ इन्फॉर्मेशन करनी पड़ेगी जिसके हम सिग्नेटरी और हम फर्स्ट लॉट के थे। तो अगर सपोज मेंबर इज रेसिडिंग इन यूके और अगर वो पाकिस्तानी एसेट्स डिस्क्लोज नहीं करता और अगर एचएमआरसी हमसे नहीं भी मांगेगी और अगर हमारे पास है तो हमें देना पड़ेगा। ये मेरा व्यू है, वैसे आप इसमें ऐड करना चाहें। नहीं नहीं बिल्कुल ये बात आपकी सही है, क्योंकि जो लोग भी अब, क्योंकि पाकिस्तान मल्टीलेटरल एग्रीमेंट का सिग्नेटरी है और पाकिस्तान ने अपनी जो भी इंफॉर्मेशन अगर कोई बाहर के कंट्री से रिलेटेड है तो उसको शेयर करनी है और वो बाइंडिंग है, इसी बाइंडिंग फोर्स में तो हम इंफॉर्मेशन ले रहे हैं इस वक्त। ये जो ये तो के हमारे पास अभी जो ज्यादा फ्लो हो रहा है फ्रेंकली वो इनवर्ड फ्लो हो रहा है कि जितनी बाहर अकाउंट्स हैं लोगों के उसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ रही है और उसकी बेसिस के ऊपर नोटिसेस इशू हो रहे हैं एंड वॉइस वर्सा हमें भी जाहिर है जो है वो प्रोवाइड करनी है इंफॉर्मेशन। थैंक यू वैसे सर, कॉमन मेहल प्रॉब्लम है वो सारे फेस करते हैं और कॉमन क्वेश्चन है मेंबर्स का कि डज द शेयर ऑफ प्रोसीड्स ऑफ सेल ऑफ इनहेरिटेड प्रॉपर्टी कॉन्स्टिट्यूट्स टैक्सेबल इनकम फॉर नॉन रेजिडेंट्स और इसको हम कैसे डिस्क्लोज करें? मेरा ख्याल है तो इट्स टैक्सेबल इनकम, आप बता दें वैसे इस पे व्यू। इट्स नॉट अ टैक्सेबल इनकम,
जो भी सेल ऑफ इनहेरिटेड प्रॉपर्टी, जी जी, शेयर जो भी इनहेरिटेड प्रॉपर्टी की आपकी डिस्पोज, देखिए प्रॉपर्टी का अपना एक लॉ है डिस्पोजल का. नंबर वन तो ये है कि सबसे पहले लॉ ये देखना है कि जो भी अमाउंट उसको इनहेरिटेंस में मिली इटसेल्फ, जिस टाइम पे उसकी इनहेरिटेंस अक्रू हो गई, टाइम पे जो अमाउंट आई है वो नॉन टैक्सेबल है और वो अपनी वेल्थ स्टेटमेंट में इनकॉर्पोरेट कर देगा ये एसेट्स के ये शेयर ऑफ इनहेरिटेड प्रॉपर्टी है. लेट्स से एक घर था, उसका दो भाई थे, 50% एक भाई का आया तो वो लिखेगा 50% शेयर इन इनहेरिटेड प्रॉपर्टी. अब ये जिस दिन उसका एसेट आ गया, अब उस दिन की फेयर मार्केट वैल्यू उसकी कॉस्ट बन गई उस एसेट की, यानी क्योंकि लॉ ये कहता है कि जिस दिन एसेट उसके हाथ में आया वो इनहेरिटेड वैल्यू जो हम वेल्थ स्टेटमेंट में उसकी कॉस्ट है जीरो, तो हम एक रुपए के ऊपर ऐड कर देते हैं कि ये शेयर आया एक रुपए के ऊपर. लेकिन दूसरी तरफ लॉ ये कहता है कि ये जो अगर कल मैं 3 साल बाद उसको बेच देता हूं, तो अब क्योंकि पहले तो हमारा गेन ऑन डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी जो होता था वो टोटल एग्जेम्प्ट था, अब उसकी टाइम लिमिटेशंस आ गई हैं कि 1 साल में बेचेंगे तो क्या होगा, 2 साल में बेचेंगे क्या होगा, 4 साल के बाद बेचेंगे तो क्या होगा. जिस दिन मुझे मिला उस दिन की फेयर मार्केट वैल्यू मेरी कॉस्ट बन गई और वो मेरी डेट ऑफ एक्विजिशन हो गई, उसके बाद मैंने बेचा. अब जब मैं बेचूंगा तो अगर कोई कैपिटल गेन आएगा तो वो अकॉर्डिंगली ट्रीट हो जाएगा टैक्स के लिए 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल. लेकिन ओवरऑल जो नॉर्मली हम लोग करते हैं कि अगर आपको शेयर प्रोसीड आई है, सीधी प्रोसीड आई है तो वो टोटल एग्जेम्प्ट है, एसेट आया है तो एसेट इनकॉर्पोरेट कर दिया तो वो टैक्सेबल इनकम को राइज नहीं देगा. एसेट आने के बाद आपने कुछ अरसा रख के बेचा और तो फिर उसका प्रोपोर्शनल गेन, वो थोड़ा सा गेन बनता है क्योंकि जिस दिन आया, फर्ज किया 2010 में इनहेरिटेंस में मिली, 2012 में बेच दी, तो 2010 की फेयर मार्केट वैल्यू जो थी वो एसेट की कॉस्ट थी. अब वो उससे बेचने में जितनी गेन हुआ सिर्फ वो कैपिटल गेन में टैक्स हो जाएगा वो पार्ट. अशफाक भाई मेरे ख्याल है इस पे अगर कुछ कहना चाहे ऐड करना चाहे तो. लेकिन वैसा आपके ख्याल में ये 1 रुपए पे रखें या फेयर मार्केट वैल्यू पे रखें, 1 रुपए पे रिकॉर्ड करें कि फेयर मार्केट वैल्यू पे रिकॉर्ड करें? एक्चुअली इसका जो, क्योंकि वेल्थ स्टेटमेंट का कानून ये कहता है कि एसेट शुड बी रिकॉर्डेड एट कॉस्ट, जो मेरी कॉस्ट इनकर हुई है उस एसेट को लगाने के लिए तो वो मैंने कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना है. इनहेरिटेड जो प्रॉपर्टी होती है वो 1 रुपए के ऊपर आ रही है, वो जीरो, उसकी कॉस्ट नहीं है प्रैक्टिकली, मुझे तो इनहेरिटेंस में मिली है और वो है. और वो कैलकुलेशन ऑफ कैपिटल गेन के लिए आर्म्स लेंथ का फेयर मार्केट वैल्यू का प्रिंसिपल है. तो इसमें लेकिन दोनों में कोई भी, मैं जितनी वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करता हूं फ्रेंकली मैं 1 रुपए पे डालता हूं इनहेरिटेड चीज को, मैं उसको नहीं करता. लेकिन उसके फुट नोट में लिख देता हूं कि उस दिन की फेयर मार्केट वैल्यू ये है इस एसेट की, सो दैट कि अगर मैं फ्यूचर में सेल करूं तो उसके गेन को अकॉर्डिंगली मैं टैक्स करवा सकूं. तोला साहब आपके व्यूज इस पे. थोड़ा सा एडिशन कर देता हूं, अगर प्रॉपर्टी है तो उसको आप FBR वैल्यू पे भी ले सकते हैं. Yes, yeah, बिल्कुल. दूसरा एक चीज मैं ऐड कर देता हूँ, अगर सपोज करें कोई नॉन रेसिडेंट है और ये थोड़ा सा डिबेटेबल है और इसमें कुछ केसेस हम जीते भी हैं अभी रिसेंटली, एक अगर फर्ज करें कोई नॉन रेसिडेंट है जो कि वेल्थ स्टेटमेंट फाइल नहीं कर रहा और 116 की रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर उसको प्रॉपर्टी होल्ड करने पे अगर इनहेरिटेड प्रॉपर्टी आई है, मैं और शेयर्स की बात नहीं कर रहा सिर्फ प्रॉपर्टी की बात, अगर उसने रिकॉर्ड नहीं किया वेल्थ स्टेटमेंट बिकॉज के वेल्थ स्टेटमेंट उसने फाइल ही नहीं किया, तो जिस दिन डेट ऑफ इनहेरिटेंस की जो डीड होगी इसकी उससे वो पीरियड पर काउंट होना शुरू हो जाएगा अगर वो फाइलर बन जाता है. तो ये चीज बड़ा टेक्निकल सा एक एस्पेक्ट है, बट इट नीड्स टू बी क्लेरिफाइड टू अवर मेंबर्स के ऐसा नहीं है कि कोई पाकिस्तान का कानून इसमें बहुत वसी है. और जैसे वैस ने बताया आपको, बिल्कुल मेरा ख्याल है उन्होंने 100% सही बात की, आप 1 रुपये लिख दें और नीचे आप एक फुटनोट डाल दें, हम भी यही कर रहे होते हैं. और अगर ज्यादा होता है और अगर कहीं हमें लगता है कि हमारा कोई क्लाइंट बहुत ही ज्यादा इस मामले में क्यूरियस होता है या कहता है नहीं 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 आगे मैं ना फंस जाऊं, तो हम उसकी FBR वैल्यू का उसको कहते हैं कि आप डाल दें, क्योंकि नॉर्मली आपका ये एक रिकग्नाइज फैक्ट है, आपके रूल्स में भी लिखा हुआ है कि उस वैल्यू से ज्यादा उसको असेस नहीं कर सकता अनलेस के उसके पास कोई कंक्रीट एविडेंस हो कि आपने उससे ज्यादा में बेची है या खरीदी. तो ये इसमें एडिशन है. और अली थोड़ा सा मुझे आप एक्सक्यूज करेंगे, रीजन ये है कि हमारे एक सीनियर मेंबर, उनके लिए फातिहा भी करवा लें, मोहम्मद फारूक साहब,
उनका इंतकाल हो गया और यहाँ कराची में बस थोड़ी देर में मगरिब होने वाली है, उनकी नमाज जनाजा है, मुझे इंस्टीट्यूट में बैठा हूँ, मुझे कम से कम 5-7 किलोमीटर ट्रेवल करना है। बिल्कुल बिल्कुल, तो मेरी रिक्वेस्ट होगी जो भी आखिरी सवाल है कर ले ताकि आपसे सर एक आखिरी सवाल करना है क्योंकि ये एक बड़ा डिबेटेबल इशू है। ये सवाल है सर, How can you get NTN cancelled if you are non-resident and have no Pakistan source of income so that you have no obligations to file return? NTN कैसे cancel हो सकता है? मेरा ख्याल है ये बड़ा important सवाल है। कवर किया है presentation में अपनी। मेरा ख्याल है कवर किया है। ऐसे ये cancel नहीं होता। होता ही नहीं है। होता। ये बड़ा important सवाल है सारे members के लिए। ये देख लें। इसका आप ये जो OS ने कहा है ना fiscal law को आप लिखें मेरा ख्याल है अभी ये आप देते रहे मुझे क्योंकि ये एक कोशिश हम ये कर रहे हैं अभी कि कंपाइल करें डॉक्यूमेंट को और मेरी एफएम साहब से भी बात हुई है 2 दिन पहले ही और इंशाल्लाह वेरी सून आई बी मीटिंग हिम और ये मेंबर पॉलिसी से भी हम मिल लेंगे और उनको बताते हैं कि ये ऐसा आप एटलीस्ट जैसे सेल्स टैक्स का है डीरजिस्ट्रेशन में दुनिया बदल जाती है मैं वो डीरजिस्टर नहीं होता तो इसी तरीके से हम इनकम टैक्स का भी हम लिखते हैं और कोई प्रोसीजर बनवाएंगे। यू आर राइट, ये इट्स अ प्रॉब्लम, ये खत्म नहीं होगा। ये आपका जैसे शनाख्ती कार्ड है उसका नंबर है, आप मर गए तो मर गया, खत्म बना इसके बाद। ठीक है सर, तो बाकी है और अगर आप भरते भी हैं तो भी सक्सेस है, इंटरेस्ट को भरना लाजमी है, आपका रिटर्न होता है ना 3 साल तक भरता रहेगा। तो ये ऐसा है, और कोई सवाल हो तो मुझे बता दें। थैंक यू तोला सर फॉर योर पार्टिसिपेशन एंड आई एम सॉरी मेंबर for the departed soul of Mohammad Farooq sahab, हमारे बहुत senior member थे, उनके बेटे भी हमारे member हैं जवाद साहब, तो जाना जरूर है, हमारे mentor रहे हैं पहले पुराने बड़े, तो इसलिए मेरी request होगी सब फातिहा पढ़ लीजिएगा, सूरह फातिहा और सूरह इखलास पढ़ लें उनके लिए, और बाकी मैं जरूर आता। अब overseas के हिसाब से मैं ये समझता हूँ और हम educated से seminar जो है ना आपकी उसके लिए करेंगे, अगर इसको कोई follow up करना है अली साहब आपकी permission से sir. अगर कोई follow up करना है आपको प्लीज लेट मी नो, हम इसके एक फॉलो अप में भी कर सकते हैं, इसकी रिकॉर्डिंग मौजूद है, कोई अगर सवालात आते हैं तो फिर मैं और ओएस भाई एक काम करेंगे, हम एक वीडियो शेयर कर लेंगे आपके सवालात पे ताकि आपको और क्लैरिटी आ जाए, कि सब्सिक्वेंट एक वीडियो भी हम अपलोड कर देंगे इसके ऊपर, आपका पोर्टल भी बन चुका है अब तो बिल्कुल सर, उस पोर्टल पे भी हम अपलोड कर देंगे ताकि कंबाइंड एफर्ट और कंबाइंड एफर्ट है एंड दिस इज अवर एंडेवर कि हमारे मेंबर्स को बेहतरीन एजुकेशन दी जाए और इंशाल्लाह हम आपके लिए ये ऐसे वेबिनार अरेंज करते रहेंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट जो है पाकिस्तान इकोनॉमी के ऊपर कोशिश हो रही है रोशन डिजिटल अकाउंट के लिए, गवर्नर स्टेट बैंक से वी आर टॉकिंग टू हिम एंड होपफुली अगेन दिस टीम विल ब्रिंग समथिंग सिग्निफिकेंट फॉर यू एंड देन डॉक्टर हफीज पाचा साहब को हमने इन्वाइट किया टू स्पीक ऑन इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान, थोड़ा सा ही इज नॉट फीलिंग वेल, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम आपको इसके ऊपर भी करेंगे। आपको मुबारक हो, मेरे स्पेशली ओवरसीज चैप्टर के जो हमारे चेयरमैन हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अब हम कोशिश कर रहे हैं और अब हमने उनकी जो ख्वाहिशात थी कि जी हमारे कंट्रीज में एग्जाम होने चाहिए तो आईकैप हैज टेकन अ वेरी बोल्ड स्टेप एंड नाउ माशाल्लाह वी आर ग्लोबल एज प्रेसिडेंट साहब हैज मेंशन एंड मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि अब आप अपनी अपनी ज्यूरिसडिक्शन से हमें हेल्प करें ताकि हमारे स्टूडेंट्स जो भी वहां पर हैं वो एग्जाम में अपियर हों और हमारी फ्रेटर्निटी बढ़े, हमारी ब्रांड इमेज भी बढ़े और ये आपकी ब्रांडिंग के लिए है कि आपके बहुत दुनिया के कम इंस्टीट्यूट हैं जो आप वर्चुअल भी करवा रहे हैं, आपका रिमोट प्रॉक्टरिंग से भी एग्जाम करवा रहे हैं और फिजिकल भी करवा रहे हैं, तो प्लीज आप अपने अपने ज्यूरिसडिक्शन में इस चीज को अपने स्टूडेंट्स को बताएं। हमने ऑलरेडी नोटिफाई कर दिया है, एवरी स्टूडेंट इज नोइंग अबाउट दिस और ओवरसीज में वी हैव गॉट नो ऑप्शन बट टू टेक रिमोट प्रॉक्टरिंग एग्जामिनेशन। विद दीज वर्ड्स आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल टू दिस फ्रेटर्निटी, my own fraternity, we are a family and as family I'll be glad to help you out wherever I can. Thank you OS for attending my call and attending the call of the entire fraternity in fact, and very enlightened I think presentation. Or Majid Ali, thank you very much. Thank you Dola sir, we will continue the presentation. Mera khayal hai Abdul Rab sahab ka aur in anticipation and in advance Asad Firoz ka Thank you.
Members, we will continue with Avaisa. We are also nearing the end of the presentation. Just a few questions are left. ये डिस्कशन है जी, इस पे वैसा ने काफी डिटेल डिस्कस किया है, लेकिन फिर भी मेंबरों की बार बार क्वेरी इसके ऊपर है कि इफ समवन ब्रिंग्स लीगली अलाउड मनी विद इन कैश एंड डिपॉजिट इन द पाकिस्तानी बैंक अकाउंट, व्हाट विल बी द इंप्लिकेशंस? वैसा आपने टच किया हुआ है, दोबारा एक बार टच कर दें सर। मैंने बिल्कुल ये जैसे बताया कि देखे, अगर आप उसको बैंकिंग चैनल से लेके आए, बाहर से अमाउंट आप ट्रांसफर करवा लें, इवन पाकिस्तान के अंदर, यानी अब आपके पास दो चॉइसेस हैं। एक है कि फॉरेन करेंसी आप पाकिस्तान में ले आए और पाकिस्तान से बैंक को कहें कि वो पीकेआर में कन्वर्ट कर दे और पीकेआर आप यूज कर लें, तो इट्स अ क्वाइट क्वाइट सेफ प्रपोजल और उसके अंदर कोई भी चैलेंज नहीं आता। लेकिन क्योंकि मेरी फॉरेन सोर्स इनकम है और मैंने बाहर सैलरी अर्न कर ली और मेरे पास एविडेंस मौजूद है, तो इवन मैं अगर डॉलर्स लेके आता हूं पाकिस्तान में और मैं बैंकिंग चैनल से अपने डॉलर अकाउंट में पाकिस्तान में फंड ट्रांसफर करता हूं, डॉलर निकलवाता हूं, ऑथोराइज मनी चेंजर पे जाता हूं और वहां पे कन्वर्ट करके रसीद ले आता हूं, तो ये भी एक्सेप्टेबल है। लेकिन ये सिर्फ उसको फिर ये साथ साबित करना है कि ये मैं बाहर जॉब करता था, यहां से सैलरी अर्न की, ये मेरा बाहर का बैंक अकाउंट, यहां से मैंने डॉलर उठाए, ये पाकिस्तान के बैंक अकाउंट में डॉलर लेके आया, यहां यानी ट्रेल पूरी देनी है उसने। यानी अगर उसने ट्रेल पीछे की नहीं देनी तो देन कंपैरेटिवली आसान है कि वो बैंकिंग चैनल से फॉरेन करेंसी भेजे और यहां बैंक को कहे कि पीकेआर कन्वर्ट करके मेरे अकाउंट में पीकेआर डाल दो, तो वो फिर रियलाइजेशन सर्टिफिकेट एक इशू करता है जिसे हम पीआरसी की टर्म यूज करते हैं कि प्रोसीड रियलाइजेशन सर्टिफिकेट, वो अगर आप बैंकर से ले लेते हैं तो टैक्स वाला क्वेश्चन करे तो आप सिंपल वो पीआरसी देके भी आप अपना उसको क्लैरिफाई कर सकते हैं कि ये मेरी बाहर की एम्प्लॉयमेंट है और मैं फंड्स बैंकिंग चैनल से ले आया। थैंक यू वैसा, ये एक पर्सनलाइज्ड क्वेश्चन है ये। अच्छा, इनका पर्सनल है सो क्वेश्चन आप इसे बता दें, मेरे हाथ में तो क्लैरिटी है क्योंकि डिस्कस हो गया है। इफ अ पर्सन लीव्स पाकिस्तान फॉर गुड एंड एक्सेप्ट स्विस सिटीजनशिप, द पर्सन हैड अ टू कनाल होम विच द पर्सन गिफ्टेड टू द डॉटर, फर्दर मोर ही ऑल्सो डज नॉट हैव एनी पाकिस्तान सिटीजनशिप, कैन आई दैट पर्सन गेट डी रजिस्टर्ड फ्रॉम FBR? मेरा ख्याल है इस पर वैसा आपने क्लियर कर ही दिया हुआ है कि डी रजिस्ट्रेशन एज सच इज नॉट पॉसिबल, लेकिन वैसा बता देंगे इस पे। लेकिन इसके ऊपर तो हमने जैसे पहले भी डिस्कस किया कि वो जाते, ये वो आदमी है जो परमानेंटली पाकिस्तान छोड़ रहा है, वो नोटिस सबमिट करे और आखिरी रिटर्न के टाइम पे बता दे कि दिस इज माय लास्ट रिटर्न, तो उसकी देखे एनटीएन कैंसिल नहीं होगा लेकिन फाइल क्लोज हो जाएगी, यानी उसको दोबारा नोटिस नहीं आएगा उसका, उसके लिए आप समझे। क्योंकि हमारे यहाँ जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आ रहा है, एक तो एनटीएन कैंसलेशन नहीं है। अच्छा, एक और भी इंटरेस्टिंग है, आज आप अगर अपनी रिटर्न खोलेंगे तो एनटीएन नाम की चीज पाकिस्तानी सिटीजन के लिए एनटीएन नहीं है, सीएनआईसी नंबर आ गया। बिल्कुल, सीएनआईसी तो आपका कैंसिल नहीं हो रहा ना, आप सिटीजन ऑफ पाकिस्तान है, सीएनआईसी कंटिन्यू हो रहा है और वो चलते रहना है। तो इसलिए आपको जो रिक्वायरमेंट पूरी करनी है वो ये है कि एक तो इंटीमेशन देनी है और आखिर रिटर्न देनी है। अगर आप वो पूरी कर जाते हैं तो योर फाइल इज नाउ क्लोज नाउ फॉर द पर्पस ऑफ टैक्सेशन। सर, एक और क्वेश्चन है हमारे मेंबर का, इनका मैं नाम भी लूंगा क्योंकि मेरा ख्याल है ये आपको फिर हम इनसे रिक्वेस्ट करेंगे फीस भी भेजें। शारिक अब्दाली साहब है, If I generate commission income by connecting two foreign companies and the amount lands in Pakistani account, will it be considered Pakistani income or foreign income as parties I connected are foreign companies? देखिए, असल में ये जो डिबेट है ये रहती है क्योंकि नॉन एक अगर आप देखें तो मैंने ये भी कहा था कि नॉन रेजिडेंट अगर कोई फॉरेन सोर्स इनकम पाकिस्तान में लेके आएगा तो उसको एग्जेम्पशन नहीं है। अगर आप नॉन रेजिडेंट की मेरी स्लाइड्स खोलें तो वहां मैंने लिखा कि नॉन रेजिडेंट अपनी फॉरेन सोर्स इनकम को पाकिस्तान ले आया, ये एग्जैक्टली वो चीज है जो आप कह रहे हैं कि मेरी सोर्स तो फॉरेन है लेकिन मैं पाकिस्तान में पैसे ले आया हूं, तो नाउ देयर इज नो एग्जेम्पशन टू दैट इनकम, ये उसकी टैक्सेबल इनकम हो जाएगी। अलबत्ता इसके अंदर वो मुख्तलिफ देख सकता है क्योंकि अगर वो ये कहता है, क्योंकि अगर ये बड़ी लो रेट पे एक ऑप्शन होती है फॉरेन यानी एक्सपोर्ट का इंडेंटिंग कमीशन अगर आपका आ रहा है तो ये 5% के ऊपर टैक्स होता है पाकिस्तान के अंदर, यानी वो जो भी अगर आप
आपकी कोई बाहर दो कंपनियों की ट्रांजैक्शन हुई, आपने उसको कहा कि मुझे कमीशन दे दें इस सेल के ऊपर, और वो डॉलर्स में पाकिस्तान आता है फॉरेन एक्सचेंज, आपने बैंक को अगर कह देते हैं कि ये कमीशन है बाहर की ट्रांजैक्शन का, तो वो उसके ऊपर 5% टैक्स काट के जमा करवा देता है और वो फुल एंड फाइनल टैक्स हो जाता है अंडर सेक्शन 154। तो एक तो रूट वो अडॉप्ट कर सकता है कि वो उसमें लोअर रेट पे टैक्स करवा ले, एक ये ऑप्शन है। एक हमारे सेकंड शेड्यूल के अंदर कुछ वो एग्जेम्पशन भी, यानी बहुत मिनिमम टैक्सेशन भी एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज की भी है, एक एग्जेम्पशन है कि सर्विसेज रेंडर्ड आउटसाइड पाकिस्तान और मैं लेके आया इनकम, तो वो टोटल भी एग्जेम्प्ट हो जाती है। तो वो स्पेसिफिकली अगर किसी एग्जेम्पशन क्लॉज में क्वालिफाई करवा लेगा तो वो टोटल एग्जेम्प्ट हो जाएगी, अगर रिड्यूस रेट टैक्सेशन में क्वालिफाई हो जाएगी तो वो हो जाएगी। तो वो डिपेंडिंग अपॉन द सर्कमस्टांसेस एंड ट्रांजेक्शन वो उसका ये वाला रूट अडॉप्ट कर सकता है, बट वो इटसेल्फ एग्जेम्प्ट नहीं हो जाएगी क्योंकि उसकी लैंड वो पाकिस्तान में कर रही है इनकम। बिल्कुल ठीक है सर। बाकी सर एक मेंबर है, इनके मतलब कुछ मेंबर्स के क्वेश्चन आए थे कि जी ये जो हमने प्रॉफिट लिया हुआ है पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड में और हमारा टैक्स डिडक्टेड है 10% है, व्हाइल द एफबीआर सिस्टम इज कैलकुलेटिंग 50%। अच्छा, दिस हैज नथिंग टू डू विद रेजिडेंस और नॉन रेजिडेंट। असल में इस करंट लॉ में जो आपका प्रॉफिट ऑन डेट है या जो बैंक प्रॉफिट है, ये 15% पे अब टैक्स होना शुरू हो गया है, आपको एडिशनल 5% देना पड़ेगा। क्यों वैसा इस दफा यही हुआ है, काफी लोगों में इश्यूज आए हैं इस दफा। आपने बिल्कुल सही मेरे ख्याल इसको एड्रेस किया है, क्योंकि ये विदहोल्डिंग का रेट 10% है, टैक्सेशन का रेट 15% है, तो इसलिए 5% वहां जमा करवाना पड़ता है। अब सर ये एक और क्वेश्चन है सिमिलरली लास्ट ईयर, लेकिन इसको ये वो थोड़ा सा सेक्शन 111 के तौर पे ये देखना चाह रहे थे कि मैं आई वाज नॉन रेजिडेंट फॉर लास्ट 35 years, आई हैव नो सोर्स ऑफ इनकम, हाउएवर मेरी प्रॉपर्टी है पाकिस्तान में विच आई हैव क्रिएटेड 8 years अगो, बीइंग नॉन रेजिडेंट हाउ शुड आई रिपोर्ट माय इमूवेबल प्रॉपर्टी इन वेल्थ स्टेटमेंट, और क्या इस पे कोई, अगर ये प्रॉपर्टी टैक्स फ्री एफबीआर को हुई तो क्या मैं टैक्सेबल हूंगा, ये मैं 111 सेक्शन के तौर पे शायद देखना चाह रहे हैं इसको। असल में देखें, एक तो जो हमारी रिटर्न फाइलिंग की रिक्वायरमेंट है उसके अंदर अगर आप देखें तो मैंने होल्डर ऑफ प्रॉपर्टी की लाइन अलहदा लिखी हुई है, और वो होल्डर ऑफ प्रॉपर्टी के लिए अगर नॉन रेजिडेंट पर्सन है और उसकी सिर्फ पाकिस्तान में एक प्रॉपर्टी है, और क्योंकि अदरवाइज प्रॉपर्टी होल्डिंग पे रिटर्न फाइलिंग मैंडेटरी है, बट नॉन रेजिडेंट को एग्जेम्पशन दे दी कि नॉन रेजिडेंट की सिर्फ प्रॉपर्टी है, इनकम नहीं है उससे। यानी मैंने घर बनाया, मैं घर लॉक करके बाहर चला गया, अब मेरा घर 10 मरले से ज्यादा का है, तो अगर मैं पाकिस्तानी रेजिडेंट हूं और मेरी कोई भी इनकम नहीं है तो स्टिल मेरी रिटर्न फाइलिंग की लायबिलिटी है। लेकिन अगर मैं नॉन रेजिडेंट हूं और मेरा घर है पाकिस्तान में और उससे इनकम नहीं आ रही, तो फिर मेरी रिटर्न फाइलिंग की कोई ऑब्लिगेशन नहीं है। यस, अगर वो उसको रिपोर्ट करना चाहते हैं वेल्थ स्टेटमेंट में, तो वो अपनी फिर रिटर्न फाइल करके उसके अंदर वेल्थ स्टेटमेंट में रिपोर्ट कर दें, तो उनको 111 का इश्यू नहीं आएगा, ताकि वो उनकी डिक्लेयर्ड प्रॉपर्टी होगी और वो कहेंगे कि ये मेरी लेजिटिमेट सोर्सेज से ये प्रॉपर्टी क्रिएटेड है और मेरी रिपोर्टेड है। तो ये वो पर्सनल डिसीजन है जो कर सकते हैं वो। थैंक यू जी। अच्छा मेंबर्स, आप लोगों के काफ़ी एनटीएन के क्वेश्चंस थे, वो कॉम्प्रिहेंसिवली तोला साहब ने भी और अवैस साहब ने कर दिए हुए आंसर। ये सर मेरा ख्याल शायद कोरोना वाला ही था, ये स्पेसिफिक क्वेश्चन आया फ्रॉम मिस्टर खुरम, आई एम अ नॉन रेजिडेंट, ठीक है जी, इफ आई वर्क फ्रॉम होम इन पाकिस्तान एंड आई एम हेयर फॉर मोर देन 158 डेज नाउ, बट इट इज फॉर अ फॉरन एम्प्लॉयमेंट, विल आई बी कंसिडर्ड रेजिडेंट फॉर टैक्स पर्पजेज despite not generating income in Pakistan as my salary is still paid outside Pakistan. शायद वो services rendered in Pakistan के तौर पे इसको देखना चाह रही हैं। उनका question है कि क्या मैं फिर, अब resident तो जाहिर है 150 days हो गए हैं, उन्होंने complete किया है, तो वो कह रहे हैं क्या मैं अब taxable हूँगा कि नहीं हूँगा। अच्छा खुर्रम साहब, एक तो पहली बात ये है अली कि देखे इन्होंने 150 days ये कह रहे हैं, अगर ये पिछले 4 सालों में इनका स्टे पाकिस्तान में 365 डेज से कम था, तो 150 डेज रहने से ये रेजिडेंट नहीं बनेंगे, ये 183 डेज से बनेंगे। यानी 120 वाली जो रिक्वायरमेंट है वो 365 दिन 4 सालों में हो और फिर हो तो फिर वो बन जाता है। एक तो ये ध्यान रखना है कि अगर वो यस कंडीशन 2 में आ रहे हैं कि पिछले 4 सालों में 365 दिन रह चुके हैं उन वो पाकिस्तान में, तो फिर वो रेजिडेंट बन जाएंगे। नंबर 1।
अब अगर कोई बंदा पाकिस्तान में बैठ के काम कर रहा है और वो आ रहा है तो ये यानी उस वो एक तो वो रेजिडेंट है तो उसकी टोटल वर्ल्ड इनकम टैक्स होनी है, ये उसका वो कह सकता है कि फॉरेन सोर्स है। लेकिन यहां पे एक और बड़ा क्वेश्चन अराइज हो जाएगा कि एम्प्लॉयमेंट इज एक्सरसाइज्ड विद इन पाकिस्तान, यहां पे यानी ये क्योंकि काम वो पाकिस्तान में बैठ के कर रहा है, यानी ऑल्दो उसका बेनिफिशियरी जो है वो आउट नॉन रेजिडेंट पर्सन है या बाहर है, लेकिन वो एक्सरसाइज जो हो रही है एम्प्लॉयमेंट वो पाकिस्तान के अंदर हो रही है, तो ये उसकी टैक्सेबल इनकम बन सकती है। उसके ऊपर यानी क्वेश्चन जरूर अराइज हो सकता है, ऑल्दो अगर वो इनकम बाहर रिसीव कर रहा है पाकिस्तान में पैसे आ नहीं रहे तो इस सिचुएशन में डेफिनेटली वो उसको अभी यानी उसको सोच सकता है कि मैंने रिपोर्ट करनी है या नहीं करनी है, क्या चीज होनी है। लेकिन अगर इसको टैक्सेशन एम्बिट में देखेंगे तो एम्प्लॉयमेंट इज एक्सरसाइज्ड इन पाकिस्तान, नंबर वन। नंबर टू, दैट पर्सन हैज बीन कन्वर्टेड इनटू अ रेजिडेंट इंडिविजुअल, अगर उसके नंबर ऑफ डेज स्टे हो गए तो फिर वो टोटल वर्ल्ड पे टैक्स हो जाता है। हाउएवर एक एग्जेम्पशन भी मैंने बताई कि जिस साल में आप रेजिडेंट बने उसमें अगर कोई बाहर की इनकम है तो वो टैक्स नहीं होगी। नहीं। तो अगर उसका पहला साल है और वो बाहर की इनकम है तो वो कह सकता है कि जी उस प्रोविजन में स्पेसिफिक एग्जेम्पशन जो है मैं इसको अवेल कर सकता हूं। थैंक यू सर, जस्ट वी विल बी जस्ट कंक्लूडिंग विद वन और टू मोर क्वेश्चंस। ये सर एक पर्सन आए हैं हमारे रेजिडेंट वापस आए हैं कनाडा से, इफ अ पर्सन इज ड्यूअल सिटीजनशिप इन पाकिस्तान एंड कनाडा, he is resident in the tax year 2020, he has property in Canada and he sold that and has got profit on it, theek hai, capital gain hua hai, he has salary income in Pakistan with capital gain of Canada, is there any provision of declaring this capital gain in Pakistan with salary return, or otherwise how can I capital gain and will it be taxable? Dekhen, jo agar to meri purani income thi aur usko main leke aa raha hu तो जिस साल में रेजिडेंट बना या उससे अगले साल, दोनों में एग्जेम्पशन है। लेकिन जब मैं रेजिडेंट बन गया और रेजिडेंट बन के मेरी पाकिस्तान में सैलरी इनकम आ गई और उस साल में कोई कैपिटल गेन अराइज हो गया तो ये अब टैक्सेबल है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि उसने टोटल वर्ल्ड इनकम पे टैक्स देना है। नाउ दैट पर्सन इज अ रेजिडेंट पर्सन, तो उसने उस साल का जो कैपिटल गेन होगा वो एग्जेम्पशन में नहीं आएगा। वो जो एग्जेम्पशन है वो पुरानी इनकम को लाने की तो है, मैं कर रहा था, लेकिन इस साल की इनकम की एग्जेम्पशन नहीं है। हाँ, अगर उसने कनाडा में कोई टैक्स पे कर दिया उस कैपिटल गेन के ऊपर तो उसका टैक्स क्रेडिट मिलता है पाकिस्तान में, कि जितना आप टैक्स वहां पे कर चुके हुए हैं पाकिस्तान की लायबिलिटी में से वो माइनस हो जाता है, तो उसकी एडजस्टमेंट हो जाती है। बट उसको रिपोर्ट भी करनी है, उसकी टैक्सेबल इनकम का पार्ट भी बनेगी और उसकी टैक्स लायबिलिटी भी कैलकुलेट हो रही होगी और उसमें एडजस्टमेंट हो जाएगी फॉरेन टैक्सेस की एंड नेट टैक्स लायबिलिटी पे हो जाएगी। ये एक और क्वेश्चन है, ये इमरान साहब से है। अच्छा, मैं क्वेश्चन समझ गया हूँ। इमरान साहब, हम आपका क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे, मैं पढ़ देता हूँ क्योंकि ये रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट पे नहीं है और ये मुझे पता है कि ये ओपिनियन वाला क्वेश्चन है। अब मुझे कंपनी का भी पता है, इफ कंपनी इज मर्ज्ड and it ceases to exist, do we have to file nil withholding statement? ये आप tax opinion लेंगे वैसा आपसे, फिर ही आपको पता लगेगा client का। मुझे पता है, पता लग गया वैसा को ही कौन सा client है। नहीं अली साहब, इसमें खैर क्योंकि हम ICAP के forum पे, frankly for members we are available, it's not a free issue। लेकिन company जिस date तक exist कर रही है उसने withholding statement submit करनी है, जिस डेट पे merge हो जाएगी उसके बाद उसकी withholding statement की obligation खत्म हो जाएगी। लेकिन basically क्योंकि बाज़ औक़ात क्या होता है कि आप scheme of merger बना के approve करवा रहे होते हैं high court में, वो लंबा period होता है, जितनी देर high court में pending है आप statement submit करेंगे। जिस दिन आपकी हाई कोर्ट ने अप्रूवल दे दी और आपने उस कंपनी को खत्म कर दिया तो उस दिन आप withholding statement भी बंद कर देंगे, उस दिन जाके आपने उसका एनटीएन भी कैंसिल करने की बात करनी है। कंपनीज के एनटीएन कैंसिल भी हो जाता है, वो खत्म भी हो जाएगी, वो कंपनी खत्म हो जाएगी और उसकी कैंसिलेशन हो जाएगी, तो फिर विदहोल्डिंग टैक्स की रिक्वायरमेंट भी खत्म हो जाएगी। ठीक है जी इमरान साहब। एक जी मुतीउर रहमान का लास्ट क्वेश्चन है जी, आई एम अर्निंग सैलरी इनकम एंड सेंडिंग टू पाकिस्तान टू सपोर्ट माय फैमिली, विल दिस आल्सो बी कंसीडर्ड एज फॉरेन सोर्स इनकम ब्रॉट टू पाकिस्तान और नॉट? ये एग्जेम्प्ट होगी, ये तो ड्यूरिंग मेरी बाहर की है। मैं सिर्फ बस इसमें इनको सिर्फ एडवाइस यही करूंगा कि बैंकिंग चैनल यूज करें, कोशिश करें अपने यानी जिसको यहाँ भेज रहे हैं उसके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट से फंड ट्रांसफर करें। देयर विल बी नो क्वेश्चन, देयर विल बी नो प्रॉब्लम, देयर विल बी नो टैक्सेशन। थैंक यू वैसा, थैंक यू फॉर योर
efforts and excellent presentation. And I think with enthusiasm, you have answered so many questions. We all much appreciate it. And thank you for your efforts and time. And it's a great honor for us that we've been able to learn so much from you. थैंक यू अली, थैंक यू. वी ऑल, हमें तो वैसे भी अगर हमारे मेंबर्स ने इलेक्ट करके काउंसिल में भेजा है फ्रैंकली अली, देन इट्स आवर ऑब्लिगेशन कि हम तमाम मेंबर्स के लिए जो कर सकते हैं, तो उसमें तो हम ये भी नहीं कह सकते कि हम इसका जवाब नहीं देंगे और इसका देंगे. हम हर बात का जवाब देंगे उनकी और हर चीज करेंगे. दैट इज आवर ड्यूटी टू प्रोवाइड सर्विस टू आवर मेंबर्स. तो प्लीज माय थैंक यू वेरी मच फॉर योर सपोर्ट. जिसने अच्छे वे में आपने मेंबर्स के क्वेश्चन आंसर एड्रेस किए, फ्रैंकली दैट इज वेल अप्रिशिएटेड आई थिंक. और मैं स्टिल मेंबर्स से अपने से तमाम से रिक्वेस्ट करूंगा कि स्टिल आपकी कोई क्वेरी है आप भेजें, हम उसको रिस्पॉन्ड करेंगे. वन और बजट में डेफिनेटली मुझे आप लोगों की बहुत सपोर्ट चाहिए होगी कि बीइंग अ चेयरमैन फिस्कल लॉज कमेटी, मैं आपके लिए अगर कुछ कर सकूं कि कोई भी बजट प्रपोजल जो आप समझते हैं जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए, वो आपकी टैक्सेशन बेहतर करने के लिए, आपके सिस्टम बेहतर करने के लिए, तो वो काइंडली वो हमें जरूर भेजें ताकि हम उसको पुश कर सकें और एफबीआर को कन्वे कर सकें कि ये चीजें मुल्क के लिए जरूरी है. सो थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू. Thank you, members. I hope that you have been able to gain insight on the non-resident taxation along with the return filing requirements. And we have been able to answer your lot of queries, and hopefully you'll find the information useful. And we will be uploading the presentation as well so that you can go through them. And even with this big heart by our both speakers, Tola Saab and Awais Saab, if you will still have some questions, they'll be more than happy to answer them through email. We will be soon concluding our session, and now I will request our member Northern Regional concluding the seminar. Dear Asif, please. Bismillahir Rahmanir Rahim. Honorable President ICAP, Mr. Iftikhar Taj, Vice President, Mr. Ali Latif, our speaker for today, Mr. Awais, our council member, esteemed members and participants watching this webinar through Facebook as well. Assalamu alaikum. A very good morning and good afternoon and good evening to all our participants based on your respective time zones. It is a different sort of a scenario when we are holding webinars, so they are different time zones. I want to extend a very warm welcome to all of you to this webinar on behalf of ICAP. I'm grateful to be invited in this webinar by the organizers to deliver these concluding remarks on extremely informative webinar on non-resident taxation and return filing requirements. It is a great and a very timely initiative for all members, especially our non-resident members. Firstly, I would like to thank our Honorable President of the Institute of Chartered Accountants of Pakistan, Mr. Iftikhar Taj, for gracing this webinar and delivering his special address. I think it was an excellent opportunity for our participants to gain detailed knowledge on this very complicated topic of non-resident taxation. Our speakers explained relevant provisions in the law in a very simple and apt manner. The presentation of Mr. Ashfaq Tola started with the basic definitions of citizen and non-resident. These definitions are generally not understood well by most persons. The litmus test of residency is crucial here, which was explained by him in detail. He guided that in most cases, non-residents need not to file the statement of assets and liabilities along with an annual income tax return. He also shared that the provisions of double taxation treaties prevail over normal taxation provisions. Our second presenter for today, Mr. Mohammed Awais, Council Member and Chairman Committee of Fiscal Laws, spoke on tax return filing requirements for non-residents. He shared that various exemptions are available to non-residents coming from abroad in Pakistan, etc. He shared instances for non-residents where their return filing is mandatory. He also explained how non-residents could be exempt from withholding of local taxes.
He also narrated registration process and requirements at EFPR portal for non-residents. I would like to thank both of our esteemed speakers for sharing valuable guidance relating to this topic and explaining the procedure through which the overseas members of ICAP and other non-residents can successfully fulfill their tax return filing requirements. There is no doubt that Mr. Ashfaq Tola and Mr. Awais are accomplished professionals who are well-versed in the field of taxation and in filing of returns. I am certain that the guidance shared by them today has enlightened all of us. I would like to thank Mr. Muhammad Ali Latif, Vice President ICAP, for moderating today's session, and also like to thank Mr. Abdul Rab, Secretary Southern Regional Committee, for delivering the opening remarks for this session. I am grateful to all the participants who attended this webinar. Your active participation and pertinent questions made this session very interactive and useful for everyone. I am sure if any questions have been left unanswered, we can ask the technical team of ICAP to share replies of their questions to them. Moreover, as already stated by Awais Saab and Ali Saab, the download link of these presentations will also be shared for the benefit of the members. I would like to congratulate Overseas Coordination Committee of ICAP, CPD Committee, Committee of Fiscal Laws, and regional committees for successful holding of this webinar. We thank you all for your attendance and hope to see you at another ICAP webinar soon. Have a great evening, afternoon, or morning, respectively, as per your time zone. Thank you very much. Allah Hafiz. Over to the host of the webinar. Thank you, Asad. And now we will be concluding our webinar. Thank you, dear participants, for your participation. Now we will be concluding our webinar. Pakistan Zindabad, ICAP Zindabad. Thank you. Thank you.